Assalamualaikum everyone. Hope you guys are doing well. My name is Ansa and I am a student of Accra University and I am the CEO of today's symposium. So let me tell you about the symposium. This is a collective effort of Accra University and event management class. And I would like to appreciate Mufara Malik and the team. And especially Sir Danish Mahmood and my class fellows. Unki wajah se we have this opportunity to awake. So let me tell you the purpose of this symposium. I know that we as a media student always wanted to update ourselves about what media industry is up to, and so that we could get more clear guidance for our career. Such opportunities and or platform are a gateway to interact with the people who have been into this field for so long. So I would want you guys to ask as many questions as possible and get yourself enlightened with the knowledge of media trends and get the insights and listen that what is the future of media. So moving forward, we have our honorable teacher faculty of Accra University, who is head of production at here Accra University. He has studied film production from Toronto Film School. He will tell us about the importance of media symposium. Please welcome Sir Atar Rizvi. Hello everyone, thank you for turning up here, boys and girls. So why this symposium? So when I was in the film school long time back, I was so idealist that I was a dreamer, I was in the romance that I'll be director, I'll be this and that. But soon after when I landed in the industry, I found out I have to start from the beginning. So this symposium is for you to know what's going on there. We have already seen a disruption in form of pandemic. So you guys are here for 4 years, but at the same time, there is this accelerated digitalization of everything going on. So things which were supposed to happen in 2020 has happened now because of this disruption, pandemic, whatever you call it. So things are changing, eyeballs are changing, audience are changing, the media vehicle dynamics are changing. And I respect the academic part of what you've been taught at this school, but there is a reality out there which these guys know. They practice the reality, their good practices are evidence-based. So we ought to learn from them via this symposium and also kind of network with them, because you know, we are not isolated. We sooner or later will go in the market and talk to them. We should learn their diction, what they are saying, what we have to listen to, yeah? So this symposium is for that. And also this, most of you, I was trying to, you know, break ice with you and learn that most of you are from advertising background. So you see, nowadays, AI, artificial intelligence, is making things shorter for us. So the thing which we're supposed to finish in one day, we can do it in maybe a few hours. So we, those guys are giving us spare time. So every year we add up 20 extra time, 20 minutes of extra time to us. What it means that I am Vela for 20 minutes every year. So like 5 years, I have 2 hours more. So what will I do in this 2 hours? So we are becoming more content hungry. That's why our viewing behavior is changing, our consumption of this content is changing, and we have to understand. We have this beautiful lineup of our guests. We will be talking to you, so I request you to, you know, engage with them, talk to them, find it out. And you see, half of the world, our world population is like 8 billion, and half of them are hooked to Facebook 3 billion, Insta 2 million, or YouTube,
you know, around 3 million. So contents are being there. Linear television, some of, we have Khalik Saab here from Express. He will tell you how where linear television, that traditional television stands. And then we also have a guest who will be talking about OTT. So what is OTT and what is traditional television? What is the dynamic? Why? Because you guys are advertisers. Future advertiser, you'll be dealing with the ideation of ideas or selling the ideas to somebody. So you ought to understand that this market is driven by the marketers because they have the money, right? And it all starts. So why, if you look at the television, the fading role, not fading, but it is having its own evolution of television versus OTT, emergence of OTT, especially after pandemic. Because we have become more personalized, like I am me, I am free. If you know Baba Bulle Shah, long centuries back, he said, Bulla ki jana mein kaun. So I think this is the first hint to the marketers who, you know, went crazy after this, you know, because I am me, I am free. So everything is towards me, me, me. So instead of broadcasting, like PTV used to broadcast and one message and everybody will glued to it, no more. We are narrowcaster. So everything is for you guys. She is different from you. I will watch this. I will watch this content at this time. I will watch this at this time. So the narrative is changing. The stories are changing. So we have to be abreast of the changes and learn from these guys. And also, while you are doing your academics, you should also be, you know, beside books, beside project, volunteer, do internship. It's painful, I know. You would not like to go to do internship for free, you know, but it will help you to network. And try to have your kind of CV with them, repertoire with them, because, you know, you have to do it eventually. They don't have time for on-the-job training anymore. I worked in McCann. They trained me, like, you know, this is that, but not anymore. There's no more. You go from the first day at the job, and from the word go, you have to perform, okay? This program is, by the way, recorded. So I learned that you guys have to have a project for that. So it's been recorded. You can take the recording of this program from us. We will see if we could just post it on the Facebook or the YouTube. So you can take the link and make full use of this discussion and ask questions. Make it brief and short. And wish you all the best. And I want to extend a special thank to our guests who have turned up here and will share their experience and wisdom with our students. Thank you very much. Thank you, Sarata, for adding notes for us. So, as we know that this era is more into technology-driven content or contemporary media. Admitted that we all like to read blogs and publication. We like to watch mainstreaming videos and vlogs. And we like to hear podcasts as well. So on this, we have a whole panel discussion. Moving forward, I would like to call upon stage who is director of Group Creative at Express Group, Mr. Saddam Khalik, who's going to be a moderator of this panel discussion. Please, Saddam, you can come on to the stage. Okay, thank you. The next panelist that we are going to call is radio show host, social media influencer, Ms. Nausheen Shams. Noreen Shams. Third panelist is a radio broadcaster, head ZU FM 98.2, voice over artist, Mr. Saber Azimi. And the fourth panelist is public relations officer at Kuwait Consulate, Karachi, RJZU FM 98.2 media consultant, Mr. Zamrood Khan. I welcome all the eminent speakers here.
You have come here to share your knowledge with us. I have to call Mr. Samad Khalik, who is Director of Group Creative at Express Group. He is going to give us information on the contemporary media. Assalamu alaikum, everyone. My name is Samad Khalik, and I'm currently working as Group Director Creative at Express Media Group. I'm working there from last 10 years, and I've studied from an international university, plus I have a very good experience of event management. I worked with UAE in Nautanke Productions UAE for 2.5 years. I'm also a writer. I love music. I do political analysis as well. So after this good self-promotion, let me just start asking you a question. आप में से कितने लोगों ने इस तरह के इवेंट्स, टॉक्स, सिंपोजियम्स अटेंड किए होंगे? आई मीन यू गाइज मस्ट हैव अटेंडेड अ लॉट ऑफ देम, राइट? इफ नॉट, फॉर एग्जांपल, तो इंटरनेट इज फुल ऑफ इट, यू नो, जस्ट राइट इट एंड यू विल गेट अ लॉट ऑफ टॉक्स. इट्स लाइक जीबीज ऑफ डेटा अवेलेबल. पीपल आर टॉकिंग, giving you speeches about how the current trends work, what is going on, how things moving on. But if that has made any difference, trust me, aaj hum sare superman ho chuke hote. So for the next 20-25 minutes, I request all of you to connect with me, listen to me, and I have a very solid reason for that. Because मैं कोई भी आप लोगों के साथ ना हैफ्टी स्पीच नहीं करने वाला. आई हैव ऑलरेडी डन सेल्फ प्रमोशन दो, बट आई वांट टू टेल यू माय स्टोरी. सो फॉर द नेक्स्ट फ्यू मिनट्स आई वांट यू टू कनेक्ट विथ मी, बिकॉज आई एम नो डिफरेंट फ्रॉम यू गाइस. माय स्टोरी इज सेम एज योर स्टोरी, एवरीवन्स स्टोरी, बट देयर इज अ स्मॉल डिफरेंस. यू नो व्हाट इज दैट? आई नो हाउ इंपॉर्टेंट यू गाइस आर. दैट्स द ओनली डिफरेंस. Right now, I'm standing between future bureaucrats, judges, MNA, MPS, Federal Cabinet Minister. I'm proud of it. अब ये मत सोचिएगा मैं घर से कहीं और निकला था, कहीं और हो गया. I'm ad media science student between them. Why I'm saying this? किसी भी सोसाइटी के चार पिलर्स होते हैं, पता है आप लोगों को? कोई बता सकता है मुझे इन चार पिलर्स में से नाम चारों के? Anyone? हाउ अ सोसाइटी वर्क्स. कोई भी सोसाइटी, कोई भी कंट्री, कोई भी मुल्क अगर चलता है तो उसके लिए चार मजबूत पिलर की जरूरत होती है. ओके, अदलिया, मुकन्नना, इंतजामिया, मीडिया. ये बात पता है आप लोगों को? जुडिशरी, लेजिस्लेशन, एग्जीक्यूटिव, media. So you are the fourth most important pillar of the society. To do whatever you want to do, no matter you take the path from the digital media, contemporary, TV, radio, press, print, whatever, first you need to understand who you are. So in the future you will be playing as important role as the judges, as the bureaucrats, as federal cabinet ministers, maybe speakers, because you are the fourth pillar of this society. It is very important, because I know who you guys are, because I would have not been here, because I know how important you people are. Number two, you have the power to communicate. All the names I have given above, that you give them the platform to talk. You create that environment. When you come out of here, you create that environment in any means for all the people to communicate. You have the skill. You, of course, you will learn it from your university. You have that skill, you have this power. All you need to do is to use it in the right direction. Number three, aapko pata hai jis profession se, jis shobe se aap log connected hai, paigham rasani, communication, ye paigambaron ka shoba hai. That has also inspired me when I was coming in.
पैगाम रसानी कम्युनिकेट करना ये पैगंबरों को शोभा है. दिस इज आफ्टर द टीचर्स फॉर मी ये दूसरा सबसे ज्यादा इज्जत वाला शोभा है. एंड नंबर फोर, यू गाइज आर वेरी वेरी लकी बिकॉज यू आर बॉर्न इन टू दिस डिजिटल एरा, दिस डिजिटल एज. Someone 10 years ago would have wanted to express what he wanted to say to the people. First, he has to wait for months and months, years and years, just to get his column on an article printed. Plus, उसके बाद उसको ये नहीं पता कि वो छप गया, उसके बाद ये नहीं पता कि लोगों ने पढ़ लिया, उसके बाद ये नहीं पता कि उनका reaction क्या आया. Now, on a fingertip, you know what you are doing. You can just write, and you can get whatever you want. You exactly know how many people it has reached to. You exactly know how many people has liked it. You exactly know how many people disliked it. So you guys are one lucky people because you are born in this era, the digital era. This is also communication revolution going on, right? Industrial revolution, this is communication, information revolution going on. Before we move ahead, main ek fact share karna chahta hoon aapke sath. I don't know if we do have any teachers around here as well from the university. In the last 5 years, I have appointed more than 30 students from ICRA University in my department. As videographers, currently 9 to 10 people are already working in my department. I have a department of 97 people, Karachi, Lahore, and Islamabad. And we have videographers, animators, editors, writers, copywriters, you know, whatnot, what creative department has, like 17, 18 sections. Currently, still I have 8 to 9 students working in my department, and aisa nahi ke sirf ikra ke hi, of course, aur bhi universities ke hain. So there's something I want to tell you, ke jab bhi main unse interview karta hu na, I do ask them one question always, except every other question, because I want a media student to know the importance, the power. I ask them, bhai media क्यों चूज किया था, व्हाई डिड यू ऑफर इट. एंड विद इन माई सेल्फ आई कीप ऑन थिंकिंग, भाई मेरी मर्जी का जवाब दे, मेरी मर्जी का जवाब दे, प्लीज कम अप द आंसर आई वांट. यू नो व्हाट आंसर्स आई हैव गॉट मोस्टली, सर बचपन से शौक था. एंड मोस्ट ऑफ देम कम, सर मैं डायरेक्टर बनना चाहता था. सबको निकल के डायरेक्टर बनना होता, सबको, मतलब सिर्फ फिल्म में डायरेक्टर होगा और कोई नहीं होगा. सब कब से मुझे शौक था, मैं मूवीज देखता था कि बनती कैसे, आउट ऑफ द क्यूरियोसिटी में मैंने मीडिया ऑप्ट कर लिया. एंड मोस्टली वो कहते हैं कि जिससे परसेंटेज अच्छी नहीं आई थी. मैं चाहता हूं कि दे गिव मी द आंसर, यू नो व्हाट इज द कोर थिंग, व्हाट ड्राइव्स अ पर्सन किसी भी काम के लिए, व्हाट इज द कोर थिंग व्हिच ड्राइव्स अ पर्सन टू व्हाटएवर दे वांट टू डू, इज अ रीजन. मैं घर से निकला हूं यहां आने के लिए, यहां आने का रीजन नहीं होगा, मैं घर से निकल के कहां जाऊंगा, मैं सड़क पे घूमता रहूंगा. और कीप ऑन रूमिंग अराउंड, आई डोंट हैव अ रीजन टू गेट आउट ऑफ द हाउस. अंडरस्टैंड दैट रीजन इज इंपॉर्टेंट. मुझे कोई तो बोले कि सर आई वांट टू कम्युनिकेट, आई वांट टू टेल पीपल, आई वांट टू टेल माय स्टोरी टू पीपल, आई वांट टू कंट्रीब्यूट इन द स्टोरी बिकॉज इन दिस कंट्री, इन दिस सोसाइटी, बिकॉज माय प्रोफेशन इज अ पावरफुल प्रोफेशन. आई हैव द पावर टू कम्युनिकेट, आई कैन चेंज थ्रू अ स्मॉल मैसेज. समवन टेल्स मी, आई होप फ्रॉम इनसाइड. Don't tell me मुझे बचपन से मीडिया में आने का शौक था, मैं दैट्स वेयर आई वॉन्ट टू नो. एंड आई एम हेयर टू टेल यू दैट द प्रोफेशन यू आर इन नीड्स अ रीजन, एंड दैट रीजन विल इग्नाइट दैट आइडिया फ्रॉम यू, दैट आइडिया विच कैन चेंज एवरीथिंग, अ सिंगल आइडिया. Thank you to all those people who have worked day and night for us, and now they have made the platforms for us. जहाँ पे कितना आसान है हमारे लिए ना, हम एक मैसेज करते हैं, हजारों लोगों तक पहुंच जाता है. The communication is very easy. आप लोगों के पास phones हैं, आप लोगों के पास अच्छी machines हैं, you got the skill set, but I want you to improve it, enhance it, put it, collect all those ideas. When you come to us, don't show what you have done for the university, show what you have done for yourself. You must have trust me, all the students come to me, they don't have their own projects, they have university projects. आपके पास बहुत अच्छे फोन्स हैं भाई, ये टिकटॉक पे स्लोमो वीडियोस बनाने के लिए नहीं है.
एक फोन एक अच्छी वीडियो इट कैन कम्युनिकेट टू मिलियंस ऑफ पीपल इंस्टेंटली यू जस्ट नीड अ गुड आइडिया दैट्स इट दिस इज व्हाट द वर्ल्ड इज वेटिंग फॉर लोग छोटी छोटी वीडियोस के साथ दे आर क्रिएटिंग हैवॉक्स ऑन इंटरनेट यू नीड टू गेट रिकग्निशन यू नीड टू क्लोज बाय योर ओन प्रोजेक्ट्स नंबर टू द मोस्ट इंपॉर्टेंट थिंग आई वॉन्ट टू पुट इन हेयर आफ्टर द रीजन इज invest your time in the right things you have of course you from media science students all of you so aap log apne paas apni machines le le practice what you're learning from your university this is very very important improve your skill set duniya ki sabse complex surgery degree surgery ki hoti hai wo tak internet ke upar you can avail so you can easily practice what you're learning from university practice Enroll yourself in different places, learn, and when you come to me next time, come to us next time, when you move forward in the industry, you have your own bunch of ideas. Trust me, it's very easy if you have a good idea. I can guide you with this, how you can connect to a VC, venture capitalist. There's a lot of people who in Pakistan who are connecting with the VCs, venture capitalists across the globe. It's not that difficult. We at Express do every year seminar for seed funding. But where are the ideas? You got all the resources which Foodpanda had, Kareem had, Amazon had. You got everything in your hand, like the phone and the internet. All you need to do is to cope up with your friends, make teams, find good people around you. And start your own projects because once you finish from here, you, as your teacher just said, you don't want to start again from the zero. You must be at a point where we hire you on your ideas, not on your wills and degrees. Thank you very much. I'd like to request the representative of Accra University. Please come on the stage and present the token of appreciation to Mr. Samad. Okay, so now I would like to thank all the panelists and moderator for coming here. We are eagerly waiting to know how innovation is evolving radio listenership. So the floor is now open for the panel discussion. Over to you, Mr. Sinha. Thank you. इससे पहले कि हम अपने पैनल डिस्कशन को शुरू करें एक रेडियो ड्रामा है जो इस टीम ने बनाया है जमुर्द सागर मैंने वो हम आपको सुनाना चाहेंगे ताकि एक अंदाज क्योंकि इस वक्त इससे पहले जितनी बात हुई उसमें विजुअल मीडियम कॉम्प्लीमेंट कर रहा है स्टोरी को आपकी इमेजिनेशन विदाउट अ विजुअल रेफरेंस किस तरीके से काम आ सकती है वो इस रेडियो ड्रामे के जरिए हम शुरू करेंगे और फिर विल गो विद द पैनल डिस्कशन राजा राजा कहाँ हो तुम मैं यहाँ अलाव के पास मेरे यार अलाव तो अपना छोड़ो और ये रेडियो सुनो ये ऑल इंडिया रेडियो की आखिरी नशरियात है एक घंटे बाद दूसरा ऐलान सुनो या अल्लाह तेरा शुक्र आखिर कायदे आजम की मेहनत रंग ले आई मालिक हाँ बस अब ट्रेन के आने का इंतजार है ताकि हम अपने वतन को पहुंचे मैं तो उन्हें पहुंचते ही सजदा शुक्र अदा करूंगा और मैं ये सब्ज हिलाली परचम अपने आजाद वतन में लहराऊंगा और हम मिलकर नारा लगाएंगे पाकिस्तान
जिंदाबाद पाकिस्तान जिंदाबाद पाकिस्तान जिंदाबाद पाकिस्तान जिंदाबाद। चलो अब सामान उठाते अजीज, तलवार मुझे दो और सामान उठाकर प्लेटफॉर्म की तरफ जाओ। नहीं नहीं, मैं तुम्हारे बगैर नहीं आऊंगा। मेरी बात मानो अजीज, तलवार मुझे दो, मैं तलवारियों को रोकता हूँ। हाँ, हम भी तुम्हारे साथ इनको रोकते हैं। और सुनो, ये परचम अपने पास रखो। नहीं, ये मैं नहीं रखूंगा, इसे तुम अपने साथ लाओगे। इंशाल्लाह मेरे दोस्त। भागो भागो, जलवायु ने हमला कर दिया है। अपना सामान उठाओ, प्लेटफॉर्म की तरफ भागो। कितना खून बह रहा है? रुको रुको, मैं पट्टी बांध देता हूं। अजीज, आजादी के लिए कितने ही लोगों ने अपनी जानें गंवाई, कितनी ही माओ बहनों ने अपनी इज्जतें गंवाई। ये चंद बूंदे इनके सामने क्या हैसियत रखती है मेरे दोस्त। हाँ, तुम सच कहते हो राजा। अजीज, क्या रेडियो पर आजादी का ऐलान हुआ? रेडियो तो अलाव के पास रह गया, मैं लाता हूँ। जाने ये रात कितनी तवील और अंधेरी है। मेरे अजीज, गौर से सुनो, इस जुल्मत के सन्नाटे में तुम्हें सुबह आजादी का शोर तुम्हें सुनाई देगा। सही कहते हो मेरे दोस्त। राजा, ये पानी पी लो। एंड सर्विसेज
अस्सलाम वालेकुम। पाकिस्तान ब्रॉडकास्टिंग सर्विस, हम लाहौर से बोल रहे हैं। 13 और 14 अगस्त 1947 की दरमियानी रात 12 बजे तुम्हें सुबह आजादी। अल्लाह तेरा शुक्र है। नारे तकबीर अल्लाह हु अकबर। नारे तकबीर अल्लाह हु अकबर। पाकिस्तान जब जिंदा रहेगा। ला इलाहा इल्लल्लाह। चलो राजा, ट्रेन आ गई। चलो राजा, जल्दी चलो। नहीं अजीज, नहीं। क्या मतलब नहीं? मेरी बात सुनो अजीज, तुम लोगों को लेकर ट्रेन की तरफ जाओ, मैं नहीं रोकता, वरना कोई नहीं बचेगा। और सुनो, ये परचम लहराना अब तुम्हारी जिम्मेदारी है। तुम पागल हो गए हो क्या? अजीज मेरे दोस्त, मैं जा सकूंगा नहीं, लेकिन हमारी दोस्ती आजाद वतन जाएगी। यह परचम उस आजाद फिजा में तुम लहराओगे मेरे लिए, हमारे लिए, हमारी दोस्ती के लिए, और सबसे बड़ा हमारी कुर्बानियों के लिए। इस परचम पर थोड़ा खून लग गया है, ये हमारी आने वाली नस्लों को याद दिलाएगा कि सब्ज हिलाली परचम की खातिर, इसकी सरबुलंदी की खातिर कितने बहनों की अस्मतें पामाल हुई, कितने माओं की आंखों के तारे बुझे। अलविदा मेरे दोस्त, अलविदा। मुबारक मेरे दोस्त, आजादी
शुक्रिया। सो इस ड्रामे को इस सिंपोजियम में पेश करने का मकसद जो है वो ये था कि जो एक नैरेटिव 21वीं सदी और 22वीं सदी में बिल्ड हो गया कि रेडियो इज अ थिंग ऑफ पास्ट, इमेजिनेशन खत्म हो गई, अब हमें विजुअल रेफरेंस बहुत ज़्यादा चाहिए होता है। तो हम चार जो यहाँ बैठे हैं, हमारा ताल्लुक रेडियो इंडस्ट्री से है, इसमें साथ साथ कुछ का ताल्लुक प्रोडक्शन से है, मैं राइटिंग ज़्यादा करता हूँ, जर्नलिज्म करती हैं नौरीन जमुर्द, लेट नाइट शोज करते हैं, तो जो डाइवर्सिटी आपको रेडियो प्रोडक्शन में मिलती है और एज अ मीडिया स्टूडेंट आपको जो इमेजिनेटिव पावर इख्तरा कहते हैं उसकी तौफीक जो रेडियो देता है वो शायद टेलीविजन, सोशल मीडिया या दीगर प्लेटफॉर्म, थिएटर भी ना दे सके। इस पूरे मोमेंट में एक पीरियोडिक स्टेट ये था जो ड्रामा बनाया गया था, ये ड्रामा लिखा मैंने है, प्रोडक्शन और जो एडिटिंग है वो साबिर साहब की है और इसमें मेरी आवाज़ है और एक हमारे एक साथी हैं आरजे, उनकी आवाज़ है। हमारा इस डिस्कशन को शुरू करने से पहले का मकसद ये था एक सीन सेट किया जाए कि रेडियो इज़ नॉट अ थिंग ऑफ पास्ट। अगर आप डिसएग्री करते हैं तो अपना सवाल हमारे सामने ज़रूर रखिएगा, हम कोशिश करेंगे उसको आंसर करने की। मैं अपने पैनलिस्ट की तरफ जाऊंगा और चूंकि अभी हमने ड्रामा प्ले किया है तो साबिर साहब मैं आपसे बात की शुरुआत करूंगा। एक दौर था पाकिस्तान की अनाउंसमेंट, आज की ब्रेकिंग न्यूज आपके पास ज़्यादातर कहाँ से आती है? फेसबुक, देयर यू गो, सोशल मीडिया, व्हाट्सएप, समथिंग लाइक दिस, समथिंग विच इज नॉट कंट्रोल्ड बाय ए गवर्नमेंट अथॉरिटी। पंद्रह का उसके ऊपर इतना कंट्रोल नहीं है, लेजिस्लेशन मौजूद है। कायम पाकिस्तान की अनाउंसमेंट, ये यहाँ पर जो हमने वॉइस यूज़ की, दिस वॉज द ओरिजिनल वॉइस जो कायम पाकिस्तान की अनाउंसमेंट का साउंड बाइट भी हमने जाहिर है रेडियो पाकिस्तान के आर्काइव से लिया। ये इम्पोर्टेंस है रेडियो की, ये इम्पोर्टेंस है उस मीडियम की जिसकी एडवोकेसी आज हम करने आए हैं। और मैं जानता हूँ बेशतर मीडिया कॉलेजेस के अंदर इसको सेकेंडरी दर्जा दे दिया गया है, इसी वजह से जो बाय द वे प्रोडक्शंस हैं वो भी नहीं हो पा रही। आप लाइव शोज पे ज्यादा चले गए, बीटीबी म्यूजिक्स पे ज्यादा चले गए, कंटेंट ड्रिवन नहीं है। साबिर साहब, एक दौर था अशफाक अहमद साहब, मुनीबाजी और रेडियो पाकिस्तान में जिया मुहिद्दीन साहब, कमाल शख्सियत, यदे तुलानी, दे वर द मास्टर ऑफ देयर आर्ट व्हेन दे यूज्ड टू प्रेजेंट। फिर वहाँ एक लेयर्ड प्रोडक्शन होती थी, हमने ये स्क्रैच से किया, तो वो दौर क्यों चला गया? वो प्रोडक्शन लाइनअप जो स्टूडेंट सीख के आते हैं, पहले स्टोरी बोर्डिंग होगी, मूड बोर्डिंग होगी, स्क्रिप्ट राइटिंग होगी, एक्स वाई जी, वो रेडियो में कम से कम क्यों होती जा रही है? इज इट द इन्फ्लुएंस ऑफ टेक्नोलॉजी? माइक अगर आप ले लें, है आपके पास? अच्छा ठीक है जी साहब। साहब अस्सलाम वालेकुम, ये आवाज आ रही? इज ही ऑडिबल? पीछे आ रही आवाज? ठीक है। अस्सलाम वालेकुम सद्दाम, बात आपकी बिल्कुल ठीक है कि जो काम पहले हुआ करते थे, तलकीन शाह का आपने जिक्र किया, अशफाक अहमद साहब का और मुन्नी बाजी का जिक्र किया, क्योंकि उस वक्त जो है वो रेडियो पाकिस्तान एक ही मीडियम हुआ करता था। और जैसे आपने रेडियो पाकिस्तान 14 अगस्त 1947 का जिक्र किया, तो उस वक्त वही टेक्नोलॉजी थी और लोग उसी पर फोकस थे, लेकिन साथ साथ जो है वो फिर जैसे जैसे वक्त गुजरता गया और वो चीज़ें सामने आती गईं। उसके बाद जब अभी कुछ 90s तक भी हमारे जो रेडियो पाकिस्तान में चीज़ें हुआ करती थी, लेयर प्रोडक्शन का आपने जिक्र किया, तो वो म्यूज़िक कहीं रिकॉर्ड हो रहा है, स्क्रिप्ट कहीं हो रहा है, प्रोड्यूस हो रहा है, ये सारी चीज़ें जो हैं वो लेयर जो है वो प्रोडक्शन हुआ करती थी। लेकिन टेक्नोलॉजी जो है वो बड़ी, अब ये हुआ कि एक बंदा जो है एक कंप्यूटर पर बैठ कर वो सारे काम कर लेता है। चीज़ में फ़र्क नहीं है,
फ़र्क जो है वो जज्बे में है, उस पैशन में है कि जहाँ हम अपने इनर से दूर हो गए। यानी अभी हमारी जो प्रायोरिटी है वो पहले नंबर पर पैसा होता है, दूसरे नंबर पर काम होता है, जबकि जो फितरत का कानून है उसमें पहले नंबर पर काम होता है और उसके साथ सारी चीज़ें जुड़ी भी होती हैं। तो जब किसी भी मुआशरे में प्रायोरिटी जो है वो मादियत या मादियत से जुड़ी हुई चीज़ें हो जाती हैं तो ऐसे मुआशरे जो है वो फिर इनर से दूर होते चले जाते हैं। तो ये एक बड़ा वो है, उसमें आप देखें तल्कीन शाह या जो भी है उसमें एक इनर का एक काम था। हमने ये कोशिश की है, क्योंकि रेडियो पाकिस्तान में ही ड्रामे हुआ करते थे, उसके बाद अभी आपने कहीं किसी चैनल पर सुना नहीं होगा, तो हमने कोशिश की कि हम थोड़ा सा ड्रामास की तरफ आएँ। इसके अलावा भी हमने कुछ किए, आपको मालूम है। आवाज़ के बारे में मैं थोड़ा सा कहना चाहूँगा कि आप देखें, आपने जैसे विजुअल की बात की, बिल्कुल सही बात की। आवाज़ क्या है, अगर हम मज़हब की तरफ रुजू करें, और हमें ये मालूम होता है कि कायनात की जो इब्तिदा है वो खालिक की आवाज़ कुन से तख्लीक हुई, और उसके बाद कुरान करीम में अरवाहों की, रूहों की जब तख्लीक हुई, तो जब रूहों की तख्लीक हुई तो वहाँ भी रूहें जो हैं वो उनमें कोई हवास नहीं थे, और वहाँ भी उनकी महवियत को तोड़ने के लिए जो है वो अल्लाह ताला ने फरमाया अलस्तु बिरब्बिकुम, यानी आवाज़। माँ के पेट में बच्चे की सबसे पहली हिस जो बेदार होती है वो समात की होती है, यानी वो सुनने लगता है। सुनने से हमारी दूसरी जितनी हिस्से हैं वो यक के बाद दीगरे जो है वो बेदार होने लगती हैं। आप कोई चीज़ देख रहे हैं तो देखने में जो कुछ आप देख रहे हैं उसने आपके जहन को कैप्चर कर लिया। आप सोचने और तख्लीकी जहन से थोड़ा सा दूर हो जाते हैं, लेकिन जब आप सुनते हैं, ये मेरी जो आवाज़ आपके पास आ रही है या अभी आपने ड्रामा सुना, तो ये जो लफ्ज़ हैं ये कोई माने नहीं रखते। इनके पीछे जो मीनिंग्स हैं, जो इनका इनर है, जो बातिन है, वो आपके जहन की स्क्रीन पर नुमाया हो रहा है, आप उसको यहाँ विजुअल देख रहे हैं। लेकिन आवाज़ के साथ साथ आपका जो जहन है वो एक तख्लीकी अमल जो है वो जारी रखता है, वो देखने लगता है, काम करता है। तो आवाज़ की जो अहमियत है वो इसलिए है। हमारे यहाँ अब जो प्रोडक्शन है वो बस विजुअल, नहीं विजुअल तो बंदा देखता है। देखिए, मैंने अगर बोला लफ्ज़ पानी, तो यहाँ पानी तो है, लेकिन क्या आपने पे अलिफ पा नून ये नहीं सुना, या आपने पानी देखा? यानी कि हमारा जो जहन है देखता विजुअल ही है, लेकिन एक पानी यूं देखना और एक पानी सुनकर जो है वो जहन ने काम किया। तो सुनने से जो हमारी दूसरी हिस्से हैं, सेंसेस हैं, वो काम करने लगते हैं। ये एक आवाज़ का बहुत बड़ा फैक्ट है। तो आपका कहना बिल्कुल ठीक है कि हम जो है वो उस सुनहरी दौर से थोड़ा सा क्वालिटी से निकल आए हैं और क्वांटिटी जो है वो ज़्यादा हो गई। सावी साहब, आपने अभी बात की कि, और ये क्योंकि पैनल डिस्कशन भी इवॉल्विंग लिसनरशिप के ऊपर है, ख़ासतौर पर रेडियो की, तो मैं ये बात बढ़ाते हुए नौरीन आपकी तरफ लेकर आऊँगा। यू हैव वर्कड इन रेडियो, यू आर अ शिवनिंग फेलो, और इसके अलावा
हम्फ्री फेलोशिप भी आपके पास है, फुलब्राइट इज ऑल्सो देयर, ओके सो, और आपका ताल्लुक जर्नलिज्म से ज्यादा रहा है, प्रोडक्शन की साइड से इतना नहीं रहा है. मीडिया का एक ऑफस्प्रिंग है जो कि जो मास कॉम कर रहे होते हैं वो जर्नलिज्म की तरफ जाते हैं. अब जर्नलिज्म में भी जब जाते हैं तो उमूमन यही सोचा जाता है कि न्यूज एंकर, न्यूज प्रोड्यूसर, लेकिन मीडियम आपका टीवी न्यूज होता है. और आजकल एक नया, बिकॉज ऑफ सोशल मीडिया, इन्फ्लुएंसर्स का दौर आ गया है. सो यू आर द वन हु हैज वर्कड इन रेडियो सेटिंग, यू हैव वर्कड इन टेलीविजन न्यूज रूम सेटिंग, एंड नाउ यू हैव काइंड ऑफ गेट एकेडमिक क्वालिफिकेशन फ्रॉम ग्लोब, एंड नाउ यू आर वर्किंग एज अ सोशल मीडिया इन्फ्लुएंसर. आपका जो लिसनर रेडियो में मौजूद था, क्या वो आज तक आपके साथ कंटिन्यू कर रहा है क्या, या आपने उसकी लिसनरशिप एक्सपीरियंस को इवॉल्व किया है एज ए मीडिया पर्सन? और मैं आपसे ये जानना चाहूंगा. आई थिंक मैं यही माइक दे देता हूँ. थैंक यू वेरी मच. दिस इज नौरीन शम्स, एंड जिस तरीके से आपने इंट्रोड्यूस कराया मुझे, और आई वुड लाइक टू नो कि ये जो हमारे पास बच्चे मौजूद हैं, ये सब मीडिया साइंसेस के हैं एंड सब ईयर्स के हैं या मिक्स है? मिक्स है. ऑलराइट, सो अगर कोई बात नहीं आती तो प्लीज डू कनेक्ट, आप बीच में उसको आप कर सकते हैं. अच्छा, अब आपने ये जिक्र किया कि आई हैव स्टार्टेड, लाइक मैंने पहले, सबसे पहले जो काम किया था वो मैंने लिखना शुरू किया था दी न्यूज़ में. ठीक है, उस वक्त लगता था कि आपकी कोई चीज़ रिटर्न नाम के साथ मौजूद हो जो हमेशा के लिए रिकॉर्ड होता है. ठीक है, ये दिस इज वॉज द टाइम 2007 व्हेन आई जस्ट स्टेप इन टू द यूनिवर्सिटी माई फर्स्ट सेमेस्टर. उसके बाद मैंने कहा कि अब तो टीवी पे भी काम करना पड़ेगा, क्योंकि टीवी जो है 2007 से 2008 इमरजेंसी वाला पीरियड है मुशर्रफ का, तो टीवी इज एवरीथिंग दैट एवरीबॉडी वांट्स टू लुक एट, लेट्स डू दिस टीवी. ऑलराइट, ये भी कर लिया, वो भी कर लिया, ये भी कर लिया. 2014 के बाद आई रियलाइज दैट्स द ओनली मीडियम रेडियो दैट आई हैवंट यू नो टच्ड और चखा नहीं है जिसका जायका. इसकी तरफ भी चलते हैं. जब इस दुनिया में आए तो ऐसा लगा कि आप जो ऑडियंसेस हैं, व्हेन यू कनेक्ट टू द पीपल, जो न्यूज़पेपर से कनेक्ट होते हैं या टीवी से कनेक्ट, आपकी जो आंखें हैं आपको नहीं पता वो आपको एप्रिसिएशन में देख रही हैं या फिर आपको जो है, आप कोई बुराई कहते हैं ना कि आमिर लियाकत की वीडियो है वो अब बुरा है या अच्छा, हम उसको फिर भी देखेंगे, वो हमें नहीं पता वो जज, लेकिन फिर भी पॉपुलर तो है. सो बट जब रेडियो में आए, वी कनेक्टेड डायरेक्टली टू द पीपल, ऑडियंसेस, सारी जो उनकी इश्यूज थे या प्रॉब्लम्स थे, आप उनसे ग्राउंड, जो आपकी रियलिटीज हैं आप उनसे कनेक्ट होते हो. तो ये एक कनेक्शन है जो आपका बड़ा स्ट्रॉन्ग है. यहाँ पे हम बात करते हैं, आपने जो स्टार्ट किया, आई वुड रियली लाइक टू शेयर माय सेंस ऑन दैट. हमें ये जो पाकिस्तानी मीडिया का मसला है ना, अगर 10 साल पहले हम बात कर रहे होते ना, अगर आज से 10 साल पहले, तो बात में मैं एग्री कर देती कि हाँ रेडियो जो है इट्स डाइंग डाउन. ठीक है, बट टुडे आप मुझसे लिख के रख लें, हम जहां जिस महफिल में बैठते हैं हम कहते हैं नोबडी वॉचेस टीवी, हमारी टीआरपी नहीं आ रही. टेल मी, आप लोग कितना टीवी देखते हैं? मैं तो नहीं देखती, मैं जर्नलिस्ट हूं, मैं टीवी नहीं देखती. क्या देखते हैं आप लोग? अपनी स्मार्टफोन की स्क्रीन देखते हैं आप लोग. ठीक है, तो अब हमारा क्या मसला है पाकिस्तानी मीडिया का? सॉरी टू से, हम जो पुरानी बातें हैं, जो हिस्ट्री है, हम उसको ना अभी तक बस याद ही करते रहेंगे गले से लगाकर कि वो दौर गुजर गया. दौर गुजर गया, लेकिन हमने उससे सीखा क्या है? आप ये भी तो देखें कि आपकी ऑडियंस भी तो गुजर गई, वो लोग तो नहीं है जो वो चीज देखना सुनना चाहते थे. आज की ऑडियंस कौन है? आप लोग हैं. क्यों नहीं देखते आप लोग टीवी? क्योंकि आपके मतलब की कोई चीज नहीं आ रही वहां पे. आप में से कितने लोग रेडियो सुनते हैं? गाड़ी में सुनते हैं ना, नेसेसिटी है, असेसिबिलिटी है. ठीक है, सो राइट नाउ वट आई एम ट्राइंग टू मेक अ पॉइंट हेयर कि आज अगर हम ये बात करें कि टीवी जा रहा है, रेडियो कहीं नहीं जा रहा. रेडियो क्या है? सिर्फ कन्वर्ट हो रहा है, कन्वर्ज हो रहा है, जिसे मीडिया कन्वर्जेंस की थ्योरी कहलाती जाती है, जो कि हमने अभी तक एडॉप्ट नहीं की. हाउ वुड वी एवॉल्व लिसनरशिप जब तक हम उस चीज में कन्वर्ट ही नहीं होंगे? हमारे आज भी बहुत से जितने भी FM चैनल्स हैं जो कि आज भी उसी पुराने सिस्टम में FM को चला रहे, दे आर नॉट गिविंग anything टू यू कि जिसमें हम डेड, जिसे कहते हैं डिजिटल ऑडियो ब्रॉडकास्टिंग सिस्टम. ठीक है, सिर्फ गाने सुना देना. हम क्यों पॉडकास्ट की तरफ जाते हैं? आपकी ऑडियंस आज स्ट्रेंजर्स थिंग्स देख रही है,
आप उसको वो पुरानी बातें सुनाएंगे तो वो क्यों सुनेगी? वो चाहती है सीरियल पॉडकास्ट सुनना। कितना लोग हैं यहाँ पर जो जानते हैं सीरियल पॉडकास्ट के वाले से? ठीक है, देर आर फ्यू, बिकॉज उसकी प्रमोशन नहीं है। हम वो जो होमवर्क भी होता था वो होमवर्क इसलिए खत्म हो गया बिकॉज जो टेक्नोलॉजी है दैट मेड इजी। आज एक यूट्यूबर है, वो अपना स्क्रिप्ट भी खुद लिख रहा है, अपने आप को रिकॉर्ड भी खुद करता है, वो वन मैन आर्मी है। तो द रीजन दैट आई स्टार्टेड डूइंग एवरीथिंग एंड आई बिकेम मल्टीमीडिया जर्नलिस्ट, सो दिस इज व्हाट यू हैव टू बिकम। यू आर नॉट अ रेडियो जर्नलिस्ट, यू आर नो मोर, यू गोना बी अ मल्टीमीडिया जर्नलिस्ट। बिकॉज इवन वेबसाइट पे काम करने के लिए अगर आप देखें, अगर इंटरनेशनल मीडिया को आप पढ़ते हैं, वहां पे स्टोरी भी लगी हुई होगी टेक्स्ट में, वहां पे वीडियो भी चल रही होगी, और अब हर वेबसाइट जो इंटरनेशनल है और पाकिस्तान में भी इसका रुझान बढ़ता जा रहा है, वहां पे एक ऑडियो स्टोरी भी होगी। एक नया कॉन्सेप्ट आ रहा है, 10 साल 20 साल पहले हैंड्स फ्री का आता था, इफ यू रिमेंबर हैंड्स फ्री। आई डोंट वांट टू डू एनीथिंग, मैं सिर्फ ये एयरपीस लगाऊं और अपने काम करूं और अपने सारे म्यूजिक सुनते रहूं, स्पॉटिफाई सुनूं। नाउ द थिंग इज कमिंग इज आईज फ्री, सो रेडियो इज बिकमिंग मोर असेसिबल टू यू। बिकॉज ज्यादा टाइम हम कराची में कहां गुजारते हैं? ट्रैफिक में, तो हम एक तो हम टीवी तो वैसे ही नहीं देखते, सोशल मीडिया हम सुनते हैं, तो रेडियो यहाँ पर आपको इंस्टेंट इंफॉर्मेशन दे सकता है, आइस फ्री दे सकता है। दूसरी बात, अपनी उस दलाइल को, अपनी इस दलील को मैं और थोड़ा सा एम्फसाइज करूँगी, वो ये कह के कि आज जो बैरून मुल्क, जैसे मैंने काफ़ी वक्त गुजारा है वहाँ की, दुनिया तो पूरी ट्रांसफॉर्म हो चुकी है। देर इज़ नो बडी, जो हम लोग यहाँ बैठ के गूगल में सर्च कर रहे हैं वो गूगल में टाइप नहीं करते, और रेडियो को माजत के साथ अब रेडियो नहीं कहा जाता, उसे ऑडियो कहा जाता है, ऑडियो ब्रॉडकास्ट न्यूज मीडियम कहा जाता है। वो गूगल पे लिखते हैं, हे गूगल टेल मी व्हाट्स द वेदर टुडे। सो दिस इज द रिलेशनशिप ऑफ ऑडियो दैट इज कन्वर्जिंग। सो डोंट थिंक दैट इट्स गोइंग एनीवेयर, एज आई सेड के अब हैंड फ्री से आइस फ्री हो रहा है, क्योंकि हमारी लाइफ बिजी होती जा रही है, हमारे पास बहुत से दूसरे और काम है, हमें डेडिकेटेड सर्विस चाहिए, और हमें चाहिए कि हम अब सारा काम जो है आवाज़ के मुझसे ही करें। ठीक है, तो ये एक जो इवॉल्वे है, और हाँ, उसके साथ साथ जो हमारी ऑडियंसेस चेंज हो रही है, आई थिंक वी नीड टू कीप देम इन माइंड कि वो क्या चाहते हैं। और ये हमारा इस वक्त बहुत बड़ा एक, मैं कहूँगी कि मसला है, कि हम वो चीज़ जो 10 साल पहले हमें रियलाइज़ करनी चाहिए वो हम नहीं कर रहे, बट इट विल इवेंचुअली कम इन पाकिस्तान एज़ वेल। थैंक यू, आई होप आई आंसर्ड। थैंक यू सो मच। So Noreen has made a very wonderful point that when you are stuck with a technological barrier, radio was an elite thing in early 1900s, और उसके बाद उसको mass medium पे convert किया गया, और उसके बाद television आया, वो elite रहा और वो mass media पे convert हुआ, फिर हमारे पास दीगर productions की चीज़ें आईं, खासतौर पे सोशल मीडिया वो इलीट रहा एक वक्त तक, और आई एम टॉकिंग अबाउट अर्ली 2000s। उसके बाद अब वो मास मीडियम पे कन्वर्ट हो रहा है, तो अब जो पॉडकास्ट हैं या इसके अलावा OTT प्लेटफॉर्म्स के ज़रिए कस्टमाइज कंटेंट हैं, ये तमाम चीज़ें हैं जो इस वक्त की हिप हैं या ट्रेंड हैं जो मीडिया इंडस्ट्री में पाए जाते हैं। जब भी एवोल्यूशन होता है किसी भी इंडस्ट्री का, तो उससे जो पेरिफेरल उसकी इंडस्ट्रीज होती हैं वो भी इवॉल्व होती हैं। एडवर्टाइजिंग के मुझे शुरू में सुन रहा था, यहाँ काफ़ी सारे लोग मौजूद हैं जो कि फ्यूचर में मीडिया बायर्स बन सकते हैं, कंटेंट राइटर बन सकते हैं। तो मेरे साथ भी पैनल पे मौजूद हैं जमुर्द, जो कि PRO हैं, पब्लिक रिलेशन ऑफिसर कुवैत कौंसलेट के। पब्लिक रिलेशनिंग के लिए या प्रोपेगेंडा के लिए रेडियो वॉज वन ऑफ द फाइनेस्ट मीडियम एट वन टाइम, और इसी वजह से उस पर एडवर्टाइजमेंट्स भी बहुत दिए जाते थे। आज भी हमें बेशतर जिंगल्स जो हैं वो याद होंगे। जमुर्द, अब जो एडवर्टाइजमेंट आते हैं वो रेडियो के लिए नहीं बनाए जाते, वो लिटरली लगता है कि TVC का ऑडियो को MP3 आउट किया है और रेडियो पे चला दिया, देखो सेल लग गई, हाउ कैन यू सी ऑन रेडियो? दैट इज माई क्वेश्चन एज अ PRO, एज अ पब्लिक रिलेशन ऑफिसर। आप लोगों ने अब लोगों से कनेक्ट कैसे करना शुरू किया, एंड यू आर अ लेट नाइट RJ ऑल्सो, सो आपका जो लेट नाइट लिसनर है वो कैसे इवॉल्व हुआ है, इन दो चीज़ों के जवाब अगर आप दे सकें।
हेलो हेलो, थैंक यू वेरी मच सदाम। मैं तो बड़ा कंफ्यूज हूँ सच में कि सर साबिर बैठे हुए हैं, नौरीन शम्स बैठी हुई हैं, और फिर इकरा यूनिवर्सिटी में बात करना कभी भी आसान नहीं रहा मेरे लिए तो स्पेशली। सवाल के जवाब से पहले मैं एक छोटी सी बात शेयर करूँगा कि 2017 या 18 में एक एजुकेशन एक्सपो हुआ था एक्सपो सेंटर में, तो जिसमें तकरीबन मेरे ख्याल में 100 में से 90 इनाम जो है ना इकरा यूनिवर्सिटी जीते थे। तो वो जो वहाँ पे एचओडी थी, आई डोंट नो मैं नाम उनका मुझे याद नहीं, जब वो स्टेज पे आई तो मैंने उनसे बात की, मैंने कहा मैं मुझे लग रहा है कि या तो दुनिया छोटी हो गई है या इकरा यूनिवर्सिटी बड़ी हो गई है। लेकिन आज यहाँ का हाल देख के, तो चूँकि रेडियो सेशन है और रेडियो के ऊपर बात हो रही है तो लोग इंटरेस्ट वाकई कम लेते हैं, तो मेरे लिए बिल्कुल घबराने की बात नहीं, क्योंकि हम तो स्टूडियो में वैसे भी अकेले बैठ के बात करते हैं और अकेले बैठ के बात करने के आदि हैं। तो जो आपका सवाल है कि जो एडवर्टाइजमेंट हुई जो चीज़ों पे, टीवी से पे अब हम शिफ्ट हो गए हैं, नौरीन ने बड़ा अच्छा पॉइंट रेज़ किया कि जी सोशल मीडिया की तरफ हर चीज़ जा रही है और सोशल मीडिया पे हम अब जो चीज़ें पहले कॉस्ट होती थी, हमें टीवी पे जाते थे, हमें लाखों के लोग हायर करते थे, मॉडल्स आते थे या फिर हम एक्टर या एक्ट्रेसेस को हायर करते थे, उसके बाद अब चीज़ें इतनी आसान हो गई हैं कि आपने जैसे वो खुद मल्टीमीडिया जर्नलिस्ट हैं, कंटेंट आपने खुद लिखा, आपने किसी भी यूनिवर्सिटी के बच्चे को इंटर्नशिप पे हायर किया, उससे आपने सारी चीज़ें करवाई, करवाने के बाद आपने सोशल मीडिया पे आपने उसको डाल दिया। अब हमारे पास मोस्ट रिसेंट एक एग्जाम्पल है, बहुत अच्छे कॉन्टेंट क्रिएटर हैं, बड़ा सीरियस कॉन्टेंट वो प्रोड्यूस कर रहे हैं, लेकिन उनको पज़ीराई नहीं मिलती। लेकिन एक वीडियो ऐसी वायरल हुई जो वो पार्टी वाली, ठीक है, मतलब उसने दुनिया में कहाँ अपना नाम नहीं बनाया, नो शी बिकम वो ड्रामों में भी काम कर रही है, बट स्टिल क्रिटिसाइज किया जा रहा है। जब अभी जैबिस्ट में एक सेशन हुआ है, जो टीचर्स हैं जो इतने अरसे से काम कर रहे हैं, क्या वो इस सेशन से बात नहीं कर सकते? मतलब व्हाट शी अचीव, हाँ शी सेलिब्रिटी, उसने वो चीज़ वायरल हुई। आज दौर ही है कि जो चीज़ आपकी वायरल हो गई वो हिट हो गई, उस इट डजंट मैटर कि आपका उसका कंटेंट क्या था या क्या चीज़ थी। तो जब सोशल मीडिया पे चीज़ें आती हैं, रेडियो पे मेरे ख्याल में अभी भी आप अगर देखें, आप जब ड्राइव करते हुए सुन रहे होते हैं तो ब्रेक्स आती हैं उसी तरीके से टीवी की तरह, उसी तरह एड्स भी चल रहे होते हैं। लेकिन जो एक मेजर चीज़ जो मेरे ख्याल में, मैं अगर अपनी बात करूं तो मुझे ज़्यादा अपील करेगा जो चीज़ मैं देख रहा हूँ, विजुअल्स मुझे ज़्यादा अपील करेंगे। कि हम देखते थे कि जी फलाना हीरो जो है वो पेप्सी पीते हुए ऐसे करता है तो बाल ऐसे, तो हमने वैसे बाल रख लिए, ठीक है, बच्चों की हमने ड्रेसिंग वैसे करना शुरू कर दी जो हमने टीवी पे एड्स में देखा कि बच्चे ऐसे ड्रेसअप होते हैं, ये चीज़ें करते हैं। तो रेडियो पे चीज़ें तो हैं, बट वो विजुअल्स ना होने की वजह से मेरे ख्याल के मुताबिक वो उनको पज़ीराई नहीं मिलती। जहाँ तक मेरा ताल्लुक है कि मैं एक्सपर्ट हूँ उसके पब्लिक रिलेशंस का, तो इससे पहले कोई कॉन्सर्ट से पहले मैं आपके साथ ही काम करता था, तो उसमें ये होता था कि उसके गोल्स डिफरेंट थे, कि हमें हर चीज़ मार्केट करनी होती थी, हमें हर चीज़ पब्लिक करनी होती थी, चाहे कोई भी मीडियम हो, हम उस मीडियम को चूज़ करते थे कि हमें देखना है, हम टीवी जा रहे हैं, हम मॉर्निंग शोज़ में जा रहे हैं, हम अखबारात में जा रहे हैं, हम रेडियो शोज़ कंडक्ट कर रहे हैं। बट कॉन्सर्ट का थोड़ा सा डिफरेंट होता है, बिकॉज दीज आर कॉल्ड डिप्लोमेटिक मिशंस, तो इनकी चीज़ें बड़ी नपी तुली होती हैं, इनकी चीज़ें हम पहले डिसाइड करते हैं कि ये चीज़ मीडिया पे जाएगी भी या नहीं जाएगी, या फिर हम देखते हैं कि यार हम उन लोगों को बुला लें जो पब्लिक ओपिनियंस कहलाते हैं, ओपिनियन लीडर्स कहलाते हैं, उनसे हम बात कर लें ताकि जितना हमारा मैसेज है वो उन लोगों तक पहुँच जाए जिन तक हम पहुँचाना चाहते हैं। बट आज के दौर में भी रेडियो एक सस्ता तरीकाकार है जो हमेशा से रहा है। मतलब टीवी का अगर शो आपने ख़रीदना है मार्केटिंग डिपार्टमेंट से, तो वो आज भी मेरे ख्याल लाखों में है, और जो रेडियो का है वो आपको बड़े थोड़े से पैसों में मिल जाता है, और रेडियो मेरे ख्याल के मुताबिक कुछ ज़्यादा लोग सुनते हैं, आज भी रेडियो सुनते हैं, ऐसा हरगिज़ नहीं है। मैं कल ही बैठा हुआ था दोस्तों के साथ, तो मेरे एक दोस्त ने मेरे दूसरे दोस्त से तारफ़ करवाया कि जो ये पब्लिकेशन ऑफिसर हैं कुवैत कॉन्सुलेट के, अच्छा उसमें बोला ठीक है, उन्होंने साथ में रेडियो भी प्रोग्राम भी करते हैं, असल चीज़ तो तुमने बाद में बताई है मुझे। मतलब लोग इस चीज़ को करते हैं क्योंकि मेरे ख्याल के मुताबिक सारी चीज़ें हैं, जहाँ ये सारे मीडिया के स्टूडेंट्स बैठे हुए हैं, इनमें से अगर मैं पूछूं कि कितने लोग रेडियो पे प्रोग्राम करना चाहते हैं, शौक कहीं ना कहीं सब में होगा, लेकिन कोई ये नहीं कहेगा कि मैं आरजे बनना चाहता हूं या मैं आरजे बनना चाहती हूं। जिससे भी पूछोगे एंकर, मैंने होस्ट बनना है, मैं मॉल में जाऊं तो, शॉपिंग मॉल में जाऊं तो लोग मेरे से सेल्फियां लें, ये क्रेज़ है, ठीक है। और दूसरी चीज़ यह कि अब जो चीज़ें वक्त जदीद होता जा रहा है, चीज़ें तरक्की करती जा रही हैं, तो चीज़ें डाइवर्ट हो रही हैं टूवर्ड्स प्रोडक्शन। अब कोई क्रिएटिव डायरेक्टर बनना चाहता है, कोई फिल्म डायरेक्टर बनना चाहता है, कोई राइटर बनना चाहता है, तो अब तो शायद वो एंकर भी मेरे ख्याल में पीछे रह गया। और फिर अलमिया ये रहा इस डिपार्टमेंट के साथ कि ड्रॉप ऑफ फैक्टर पे काम नहीं किया गया, कि मतलब अगर फॉर इंस्टेंस आप एंकर नहीं बन सकते तो क्या करेंगे, क्योंकि मैंने भी मास्टर्स किया मैस कम्युनिकेशन में,
तो मेरी क्लास की जितनी भी लड़कियां हैं माशाल्लाह वो मास्टर्स करने के बाद घर में बड़े अच्छे बर्तन धो रही हैं, क्योंकि एंकर नहीं बन सकी, अलमिया रहा एंकर नहीं बन सकी, तो आप उनके पास दूसरा कोई ऑप्शन ही नहीं था, या फिर यह कि आप कॉल सेंटर में चले जाते हैं या फिर आप घर बैठ जाते हैं, क्योंकि एंकर्स तो कितने बनेंगे, कितने आपके पास टेलीविजन्स हैं या उनके क्राइटेरियाज को किस तरीके से आप मीट कर पाएंगे। तो ये एक चीज़ें हैं। और रेडियो, जैसे नौरीन ने कहा, मुझे बड़ी होप हुई इनकी बात से कि रेडियो जिंदा है और जिंदा रहेगा। थैंक यू। वी हैव 5 मिनट्स लेफ्ट फॉर द सेशन, सो आई थिंक एक क्विक क्वेश्चन मैं आपसे करूंगा, वी कैन जस्ट रैप इट अप एंड देन वी विल गो फॉर द Q&A। जितनी ज्यादा क्रिएटिव मेहनत एकेडमिया साइड, यूनिवर्सिटीज, टेक्निकल इंस्टीट्यूट्स, सेंटर ऑफ एक्सेलेंसेस, वो विजुअल मीडियम और अब सोशल मीडिया के ऊपर कर रहे हैं अपने स्टूडेंट्स को तैयार करने के लिए, उनको अगर मीडिया साइंसेज है तो दे सम ऑफ देम आई हैव टॉट इन ZU, सो उनका ये होता है कि जी रेडियो का सब्जेक्ट तो इज जस्ट देयर टू गेट टिक ऑन वन ऑफ द GPA दैट इज रिक्वायर्ड, क्रेडिट आर पूरे करने, लीस्ट इंटरेस्टेड, रेडियो डॉक्यूमेंट्री कौन बनाएगा, इट विल बी गुड फॉर मी टू गो एंड प्रोड्यूस अ विजुअल एडिड डॉक्यूमेंट्री। तो इज इट द लैक ऑफ इंटरेस्ट फ्रॉम अकेडमिया ऑल्सो टू प्रमोट रेडियो एज अ कोर सब्जेक्ट इन देयर करिकुलम, वॉट आर योर थॉट्स? बिफोर दे आर सेटिंग डाउन, YBQ यूसुफ बशीर कुरैशी को सभी तकरीबन जानते होंगे, मैंने उनका इंटरव्यू किया और हमारे साथ जो उस वक्त लोग थे इंटर्नशिप करने वाले वो एक यूनिवर्सिटी से ही थे, सरमद और फाइक, तो उनका कोई कनेक्शन निकला है YBQ के साथ ना, तो YBQ ने पूछा बेटा कर क्या रहे हो, कहते हैं सर पढ़ तो लिया मैंने एक यूनिवर्सिटी से, लेकिन यह है कि चांस ही कोई नहीं है, मेरे पास अपॉर्चुनिटी कोई नहीं है। तो उन्होंने उसको डांटा और डांट के कहा कि देखो पहले ज़माने में लोग एक दूसरे को जब लड़ाइयाँ होती थी डराते थे बंदूक से कि बंदूक निकाल लेते थे, आज के ज़माने में मोबाइल से आपको मोबाइल निकाल लेते हैं और फ़ौरन चुप कर जाते हैं, मतलब यू हैव एवरीथिंग इन योर फोन, सारे चांसेस आपके पास हैं, सारी चीज़ें आपके पास हैं, अगर आप सिर्फ थोड़ा सा खुद बैठ के सोचें और डिपेंड करना छोड़ दें कि यार मुझे अगर सदाम रेफ़र करेगा तो मैं किसी अच्छी जगह पर जा सकता हूँ, नहीं बिल्कुल भी नहीं है, मतलब सारी चीज़ें हैं, सारा कुछ है आपके मोबाइल में, आप वीडियोज़ बना रहे हैं, आप ऑडियोज़ रिकॉर्ड कर रहे हैं, आप सारी चीज़ें करें, अच्छा कॉन्टेंट प्रोड्यूस करें, वन डे यू विल अचीव व्हाट यू वॉन्ट टू अचीव। And I think he is looking for you. कि इस तरह के जो public relation officers हैं ना, वो party और ही girl को ही पूछेंगे, अगर आप भी creative हैं अपने Instagram page पे, आपके पास followers हैं, तो वो definitely आपके पास आएंगे कि भाई हमारा ये ad चला दो या हमारा ये message चला दो। With saying that, और बहुत अच्छा message दिया इन्होंने कि हमें wait नहीं करना चाहिए कि somebody is gonna give us some platform. Just start doing what you can do and what you wanna do. Academia के हवाले से मैं बात करूँगी, गलती उनकी नहीं है सद्दाम। इशू यह है कि हमारे माशरे में हर चीज़ को एक स्टेटस और स्टैंडर्ड्स मेयार पे रखा जाता है, ठीक है, हम जब खुद इस चीज़ को एक बेहतरी नहीं देंगे, उसको हमेशा कहेंगे कि ये थर्ड स्टैंडर्ड है, हम विजुअल को हम पहले रखेंगे, लेकिन टू बी वेरी ऑनेस्ट आई एम अ जर्नलिस्ट एंड आई नो अ लॉट ऑफ पीपल इन माई इंडस्ट्री जो कि इस वक्त TV को समझते हैं कि दे आर नॉट मेकिंग एनी मनी ओवर देयर, ठीक है, वो डिजिटल, अब एक ज़माने में शुरू करें, मैंने डिजिटल जर्नलिज्म की तरह स्टार्ट किया, उस ज़माने में जब मैं कहती थी मैं वेबसाइट पे काम कर रही हूँ बिकॉज आई वाज लाइक अ वेरी बडिंग जर्नलिस्ट एट दैट टाइम, तो सब बड़ा हंसते थे यार ये वेबसाइट पे कौन सा काम हो रहा है ना इस पर, और आज सारे के सारे BBC में बैठे, इंडिपेंडेंट उर्दू में बैठे, वही काम कर रहे हैं जो वो TV के लिए फाइल करते थे, और उनको मुश्किल होती है बिकॉज दे डोंट अंडरस्टैंड कि कीवर्ड्स क्या होते हैं, हमारे उसमें हिट्स नहीं आ रहे, SEO नहीं हो रहा, तो द थिंग इज हम हर चीज़ को तब समझते हैं कुछ जब कोई बाहर से आके या बाहर वाले जो लोग हैं उसको करना शुरू करते हैं। इसी तरीके से आज आपको मैं जैसे ये बता रही हूँ कि मैं तो हम भी जो एक माशरे में बन के समझे ना कि ये काम हो रहा है वो काम हो रहा है, मेरा इंटरनेशनल मीडिया से ज़्यादा रابطہ रहा है, मैंने काम भी उनके लिए ज़्यादा किया है, और रेडियो में आने की वजह भी ये थी कि उनकी तरफ से जो है ये डिमांड होती थी कि ये जो पॉडकास्ट है इसकी साउंड क्लिप्स चाहिए हमें। I was really surprised के BBC 2014-15 में asking me to do a radio documentary, radiomentary जिसे कहते हैं, जिसे वर्ल्ड सर्विस पे चलाना है, और उसका रिस्पॉन्स नाइजेरिया और पता नहीं कहाँ कहाँ से ऐसे डेवलपिंग कंट्रीज से आया
कि मैं हैरान थी कि मतलब पूरी दुनिया में जिस मीडियम को हम समझते हैं कि वो पता नहीं कहाँ जा रहा है, बट इट हैज सच अ पावरफुल मीडियम, जो एक मार्शल मैकलूहल की जो एक वो भी है थ्योरी कि मीडियम इज द मैसेज, तो वो अच्छा मैसेज उसी मीडियम के तहत जाता है. तो द थिंग इज हम इसको रियलाइज नहीं करते, जैसे मैंने पहले भी कहा कि इट विल टेक टाइम. और दूसरी बात ये कि जब एक होती है जॉब मार्केट जब क्रिएट हो जाएगी, डिमांड जब उसकी शुरू हो जाएगी, तो आप देखें 10 साल के बाद आप ये, फिर मैं दोबारा आप लोगों से कहूंगी कि ये मत समझें कि हम पब्लिक रिलेशन में जा रहे हैं या हम प्रिंट मीडिया ट्रेडिशनल मीडिया में जा रहे हैं. यू हैव टू गो फॉर मल्टी मीडिया. आपको अब सब काम आने चाहिए. इवन एज अ जर्नलिस्ट आई वुड से, अगर कल को मैं छोड़ूं कि भाई मैं अब जर्नलिज्म नहीं करना चाहती, मैं कहीं मीडिया मैनेजर बनना चाहती हूँ बिकॉज आई नो हाउ टू मेक अ स्टोरी, तो जो पब्लिक रिलेशंस ऑफिसर्स हैं या मीडिया मैनेजर्स हैं, दे आल्सो लुकिंग फॉर समथिंग फ्रॉम दैट साइड के आपको वीडियोस भी आनी चाहिए, आपको रेडियो का काम भी आना चाहिए और आपको कंटेंट क्रिएशन भी आनी चाहिए जो आप रिटन तौर पे लिख सकते हैं. तो एटलीस्ट मेक योरसेल्फ वन मैन आर्मी कि अगर एक स्लॉट पे काम नहीं हो रहा तो मुझे ये भी आता है. आप मुझे डिनाई नहीं कर सकते कि मुझे ये काम नहीं आता या मेरी ये स्किल्स नहीं है. तो आई थिंक एज सून एज वी गेट इन टू दैट, तो जब वो चीज़ खेप मार्केट में तैयार होगी तो वही फिर लीडरशिप एकेडमी में भी आएगी और उसकी डिमांड इंक्रीज हो जाएगी. थैंक यू. अस्सलाम वालेकुम. मैं ये कहना चाहूँगा कि हमें सबसे पहले जो नौजवान हैं, क्योंकि आगे वही चलाएंगे इस मुल्क को और ख़ुद को भी, सबसे पहली बात यह है कि आपको ये मालूम होना चाहिए कि आपके अंदर सलाहियत क्या है. जब तक सलाहियत से वाकिफ नहीं होंगे आप, तो इसी तरह से उस दौड़ में लगे रहेंगे जिस दौड़ में दौड़ने वाले लोग जो हैं वो बिलाखिर नाकाम होते हैं. तो सलाहियत का पता होना बहुत ज़रूरी है. हम अगर कोई इल्म हासिल कर रहे हैं तो वो किस लिए कर रहे हैं, सबसे पहली बात के लिए होनी चाहिए. आया कि हम अपने शऊर की वसत के लिए पढ़ रहे हैं या पैसे की प्रॉब्लम, ये क्लियर होना चाहिए. ये बहुत ज़रूरी है, इसके बगैर कौम तरक्की नहीं कर सकती. सवाल नहीं है किसी एक चीज़ को, देखिए हर बंदा जो है वो एक मखसूस काम के लिए अल्लाह ताला ने पैदा किया. सारे लोग जो हैं वो बिल गेट्स नहीं बन सकते. अगर आप अपने मुआशरे से एक मोची को हटा दें, हेयरड्रेसर को हटा दें या मिस्त्री और मजदूर को हटा दें, तो आपका जो काफला है क्या वो मुकम्मल होगा? बिल्कुल नहीं. हर शख्स की अपनी जगह पे ज़रूरत है. जिस काम के लिए अल्लाह ने पैदा किया आपको और जिस जो सलाहियत देकर पैदा किया, उस सलाहियत को पहचानना बहुत ज़रूरी है, चाहे वो कोई भी हो. रेडियो जो है वो आपका प्रोफेशन नहीं बन सकता, मतलब आप उससे पैसे नहीं कमा सकते. वो तो ये है कि आपके अंदर जो भी कुछ है उसको जानने के लिए और आपको मज़ीद आपके जहन को मज़ीद बड़ा करने के लिए रेडियो एक पॉइंट है. तो वहाँ पर आप अपनी उन सलाहियतों से वाकिफ़ हो सकते हैं जिस जो आपके अंदर हैं. तो वैसे ZU की तरफ से मेरा ये एक आप लोगों के लिए है कि आप में से जो भी चाहे रेडियो के RJ बनना है, उसको कुछ सीखना है, उसकी आवाज़ अच्छी है, वॉइस ओवर करना चाहता है, तो हमारा जो डिपार्टमेंट है वो हाज़िर है आपकी खिदमत के लिए. ज़रूर तशरीफ़ लाइएगा. अपना नाम और क्लास बता दीजिएगा ताकि लोगों को पता चले और कौन सवाल आप इसमें. हेलो एवरीवन, फर्स्ट ऑफ ऑल थैंक यू ऑल पैनल मेंबर्स फॉर जॉइनिंग अस. आई एम पार्ट ऑफ द यूनिवर्सिटी एज वेल एज आई एम ए सोशल नेटवर्किंग साइट एज अ कंट्री मैनेजर फॉर पाकिस्तान. सो आई एम द कंट्री रिप्रेजेंटेटिव फॉर ट्विटर हियर इन पाकिस्तान. आई एम वेरी वेरी ग्लैड टू मीट यू एंड लाइक गेट योर इनसाइट्स ऑन लाइक व्हाटएवर लाइक यू सेड रिगार्डिंग पॉडकास्ट. आई एम ग्लैड यू मेंशन पॉडकास्ट.
So there are a couple of things that I wanted to add to that, as well as I have a question for you. So mainly since you are a journalists, you are like related to the field of journalism. So far, in the past 2 decades, I'm a millennial. I didn't experience that era in 90s, right? So you might know, obviously, like the transition. so that transition that happened from newspapers, radio, and then the TV came, and then when we shifted to digital, we saw blogs, we saw videos, and then after that, now, since past like 4 to 5 years, we have been seeing the trend of podcasts coming up. So this means that the audience out there, someone mentioned that in gaadi mein jaate the, sunte hain because of our time, we need something to listen. Ab itna time bhi nahi hai ki hum usko dekhein, right? So I think that's a big gap in the market that needs to be fulfilled. And my question over there is, ke you as journalists, like what are you guys doing in order to make that transition? You guys know that the radio reach has been diminishing in the past like 2 decades. But on the other hand, the podcast thing is going up worldwide. Even here in Pakistan, I've met a couple of, when I see the bird's eye view of Pakistan and the other regions, because I'm just seeing all the analytics going around, how many people are joining in. So I just want to know that what are you guys doing? Do you see radio as an, podcast as an alternative for radio in the upcoming like years? Because obviously that thing is sort of diminishing, but this is like picking up. So, and if yes, so what are you doing in terms of like shifting to the new era, the digital thing? All right. No, that's right. Thank you. What did you mention? Where do you work for? I'm the country head for Twitter. Oh, awesome. So Twitter की बात हम की, और मेरी भी गलती है कि मैंने एक चीज़ mention नहीं की है. आई होप कि यहाँ पे सब PTI के, आई डोंट वॉन्ट टू होप, बट आई नो देर आर पीपल हु बिलोंग्स टू PTI एंड दे आर वेरी ग्रेट सपोर्टर्स. सो आई थिंक हमसे ज़्यादा तो पॉलिटिकल पार्टी इसको यूज़ कर रही है, और ट्विटर स्पेस जो है, और जैसा कि मैंने अपनी बात और गुफ्तगू के आगाज़ में कहा था कि वी आर कन्वर्जिंग. अगेन यू वर मैंशनिंग इट diminishing, इट्स कन्वर्जिंग. ठीक है, एक नई शक्ल जो है उसकी, नई इख्तियार जो है वो बनती नज़र आ रही हैं. और जर्नलिस्ट का काम क्या है, जहाँ न्यूज़ बनती है वो उसकी तरफ भागता है. सो PTI इज़ हैविंग समथिंग ऑन ट्विटर स्पेस विच इज़ लाइक ब्रेकिंग रिकॉर्ड. सो डेफिनेटली वी हैड टू मूव ओवर देयर. एवरी नाइट आप लोग देखते होंगे कि ट्विटर में भी अब कोई लिख नहीं रहा, हर एक को स्पेस करनी है. Habib University recently launched their space, political space, and they were like making rounds and, you know, trying to make a noise over there, we have started something first political, this and that. Isse pehle sare log kar rahe hain. The thing is, ab experts opinion jo hai na, asal mein jo aam awam hote hain ya masses hote hain kisi bhi society mein, they never trust media. So what they do is ke social media bringing them together, ke aap apni opinion aur apni cheeze first hand information taken from the people who are part of the news. तो ये काम हो रहा है वहाँ जहाँ पर टेक्नोलॉजी हमें दे रही है एक बहुत बड़ा प्लेटफॉर्म. अगेन आप बात को सोचें कि ट्विटर जो है वो क्यों इस तरफ है कि उसने ऑडियो पे काम करना शुरू कर दिया, स्पेसेस बनाना शुरू कर दी. आपको समझ में आता है कि दीज आर द पीपल, दीज आर द कंपनीज दैट लुक फॉरवर्ड इन द लॉन्ग टर्म. सो वट आई एम ट्राइंग टू मेक अ पॉइंट हेयर सिंस माई स्टार्ट ऑफ दिस, मैं ये नहीं कह रही कि मैं कोई रेडियो को बेचने आई हूँ. कॉल इट अ ऑडियो मीडियम. ठीक है, क्योंकि देखें बहुत जल्द आपके घरों में भी अलेक्सा और गूगल होम होंगे, स्मार्टफोन्स में ऑलरेडी आप, मैं तो आजकल अब वाकई मेरा दिल नहीं चाहता कि मैं गूगल में लिखूं. मैं बाहर होती हूँ, गाड़ी ड्राइव करती हूँ, तो मैं गूगल को वैसे बता रही होती हूँ कि ये मैप जो है ये बता दो, या ये फला गाना जो है यूट्यूब पर लगा दो. सो वॉइस इज टर्निंग इन टू, जब वॉइस जो आवाज़ का मीडियम जो है वो आएगा तो सुनने वाले भी आ जाएंगे. तो एज अ जर्नलिस्ट अगेन मैं कहूँगी, हमारा जो रेडियो है ना वो FM ही ओरिएंटेड रहेगा. और उनको ये बात समझ नहीं आती कि FM में जो वो अपनी प्लेलिस्ट चलाते हैं, यू गाइस, आई एम टॉकिंग अबाउट यूथ, आई एम नॉट टॉकिंग अबाउट के जो 30-40 प्लस हैं, क्योंकि आप लोगों ने अपनी प्लेलिस्ट बनाई है, यू हैव बॉट द अकाउंट ऑन Spotify, यू डोंट नो लॉन्गर नीड दैट रेडियो FM फ्रिक्वेंसी के जिसको आप ट्यून करेंगे. इवन इफ़ यू वॉन्ट टू, आप गाना ऐप में कोई रेडियो सुन लेंगे, आप Spotify में कोई चैनल लगा लेंगे. तो हम यहाँ पे ये जो बात करते हैं कि पाकिस्तान में तो वो सोच को डेवलप ही नहीं किया ना, आप उस सोच को आप स्पेसेस में देख रहे हैं. अब हर कोई स्पेसेस बनाने में लगा हुआ है. अगेन बहुत जल्द ऐसा होगा कि ये जो बड़े बड़े जो यहाँ पे लोग बैठे हैं या जो बड़े बड़े चैनल्स वाले हैं, दे हैव टू
कन्वर्ट कम्प्लीटली इनटू डिजिटल ऑडियो ब्रॉडकास्टिंग और फिर वो ट्विटर स्पेस को ही यूज करेंगे और इसी तरीके से वो फिर जर्नलिस्ट हो या कोई भी हो उनको फिर रेडियो की जो खबरें होंगी, ऐसे मैंने कहा कि खबरें नहीं बना रहे, जर्नलिज्म पे काम नहीं हो रहा तो इसलिए उसको एज अ एंटरटेनमेंट ही यूज किया जाता है. बट इफ यू आर डूइंग सम सीरियस पॉडकास्ट जहाँ पे न्यूज है, आई एम ऑल्सो प्लानिंग समथिंग टू डू समथिंग ऑन दैट. बट राइट नाउ ऐसे कहा कि हमें एक हैबिट क्रिएट करनी है. सो वंस वी क्रिएट द हैबिट डेफिनेटली पब्लिक रिलेशंस ऑफिसर्स वहाँ पर आएंगे, एडवर्टाइजर आपके पीछे आएंगे, क्योंकि कॉन्टेंट इज ऑलवेज द किंग इन वेदर फॉर्म इन वेदर मीडियम. थैंक यू. थैंक यू. आई होप इट आंसर्स द क्वेश्चन. आपका नाम? वरदास. इट्स बेसिकली एडवर्टाइजर पैसे नहीं दे रहा है. जब एडवर्टाइजर रेडियो पे पैसे नहीं देगा, आरजेएस को आप हेफ्टी पेमेंट्स नहीं कर पाएंगे. जब आप आरजेएस को हेफ्टी पेमेंट नहीं कर पाएंगे, वो अपनी टीम नहीं हायर कर सकता, और जब वो टीम हायर नहीं कर सकता तो फ्रीक्वेंट बेस पर उसके लिए रिलेटेड कंटेंट बनाना बहुत मुश्किल हो जाता है. सो देर इज दिस ट्रिकल डाउन इफेक्ट ऑफ नॉट हैविंग मनी इन रेडियो. सो व्हाट इज द बेस्ट सॉल्यूशन फॉर दैट? प्ले B2B म्यूजिक, बैक टू बैक म्यूजिक, या फिर हमारे पास तो फिर भी हमारे पास तकरीबन 2 घंटे में 40 मिनट का टॉक टाइम हमारा रेडियो हमें अलाउ करता है. तो उसमें फिर हम जैसे इन्होंने बात की कि कन्वर्ट कर रहे होते हैं अपनी ऑडियंस को फेसबुक के थ्रू गाइड करके ताकि वो हमें सुने. आपसे ज़्यादा मैं उर्दू में करता हूँ अपना शो और लिटरेचर की तरफ ज़्यादा होता है, तो मेरे बैरून मुल्क जो पाकिस्तानी हैं वो ज़्यादा सुनते हैं क्योंकि उनको उर्दू इतनी नहीं सुनाई देती वहाँ पर. दे ट्यून इन टू लिसन. जमुर्द की ऑडियंस इज़ अ वेरी स्लीजी लेट नाइट ऑडियंस और चौकीदार और ज़्यादातर ऐसे. हाँ, जमुर्द फैम राइट. अगर आप इसमें ऐड करना चाहें. अच्छा नहीं, खैर चौकीदार भी सुनते होंगे. मैं बड़ी मजे की एक मुझे बात चाह रहा है कि मेरा लेट नाइट शो था, तो लेट नाइट शो आप चाहे दुनिया के जिस मर्जी टॉपिक से शुरू करें ना, उसका एंड मोहब्बत पे धोखे भी होता है. ये एक एक अल्टीमेट सोल्यूशन है हमारे पास. खैर मेरा कोई बिल्कुल और मूड था प्रोग्राम का, तो एक मुझे खातून की कॉल आई, तो वो रो रही थी, लिटरली वो रो रही थी. खैर मैंने उनको चुप करवाया. मैंने कहा बहन जब तक चुप नहीं करेंगे मैसेज कैसे जाएगा लोगों तक. खैर उन्होंने चुप की. शी रिक्वेस्टेड मी कि मुझे आपसे ना ऑफ एयर बात करनी है. खैर मैंने सॉन्ग चला दिया, बात करी जी मेरी ज़िंदगी खत्म हो गई है. मैंने कहा जी अल्लाह खैर करेगा, हुआ क्या है बताएं तो सही. करी जी मेरा तीसरा ब्रेकअप हो गया है, पहला दूसरा तो गया, मेरी जो आखिरी होप थी वो भी चली गई. अच्छा मुझे भी थोड़ा सा होगा. मैंने कहा यार ये तो वाकई जुल्म है, ज्यादती हुई है. तो मैंने कहा आप करती क्या है? करी जी मैं स्टूडेंट हूँ. मैंने कहा ग्रेड करी? ग्रेड 7. ठीक है, तो ऐसा नहीं है, मतलब आपका सवाल जो है वो बातें भी होती हैं लेकिन लोग बातें सुनना नहीं चाहते. मतलब जो मैं मेरा एक शो दिन में भी है, जो मतलब दिन तो नहीं शाम में होता है 8 से 9, उसमें गेस्ट आते हैं डिफरेंट, मतलब तकरीबन ऑल वॉक्स ऑफ लाइफ. कभी डॉक्टर होता है, कभी सोशल वर्कर होते हैं, तो कोई उतना कोई लोग नहीं सुनते. लेकिन जो मेरा लेट नाइट शो होता है, 2 घंटे का शो होता है, लिटरली मुझे कभी कभी तंग हो जाता है मैं कैसे मैनेज करूँ, मैसेज पढ़ूँ, कॉल्स लूँ, मैं अपनी बात करूँ, मैं गाना चलाऊँ. तो ये एक अलमिया है, मतलब चीज़ वही किसी भी मीडियम से, चाहे TV है, रेडियो है, कोई भी है, वही चीज़ आपको बनाकर प्रोड्यूस की जाती है जो आप लोग सुनना चाहते हैं. तो ये मेरे ख्याल में छोटी सी चीज़ है. सो ये एक वजह है कि आपके पास B2B म्यूज़िक ज़्यादा सुनने को मिलता है, क्योंकि थोड़े से पायरेसी लॉज इतने स्ट्रिक्ट नहीं है पाकिस्तान में. गवर्नमेंट इज़ वर्किंग ऑन इट बट स्टिल. और जो RGS का कंटेंट है, हम फिर स्क्रूटनाइज बहुत हो जाते हैं. अगर हम एक पोल भी जनरेट करेंगे जो पॉलिटिकल लाइंस पे चला गया, पैमरा आ जाएगा, साबिर भाई मेरे पास आ जाएंगे, क्या कर दिया यार तुमने. सो RGS आर नॉट गेटिंग पेड अ लॉट. अब तो ये हो गया कि दिहाड़ी के मुलाजिम भी हो गए कि पर शो है, आप पेरोल से तो उतर गए. सो एडवर्टाइजर जब तक पैसा इंजेक्ट नहीं करेगा, इट इज नॉट गोइंग टू बी द. अच्छा सदाम, जितनी आपने बात कर ली है पेमेंट की, तो साबिर भाई हमारे HOD भी हैं, तो आई एम श्योर ये हमारी तनख्वाहें बढ़ाएंगे इस बारे. How we can use radio for the
Do you want, can I answer? हाँ जवाब कौन दे डाई फर्स्ट इस्लाह के लिए आप इस तरह को यूज़ कर सकते हैं. देखें हमेशा जहन में रखें किसी भी मैसेज को पहुंचाने के लिए आपकी ऑडियंस जो है उसको जानना बहुत ज़रूरी है. आप भले आपकी बहुत अच्छी स्किल्स हों, आपको एडिटिंग भी आती हो, आपको वीडियो में ये करना आता है और पता नहीं कौन कौन से सॉफ्टवेयर यूज़ करना आते हैं, बट अगर आप अपने ऑडियंस की साइकी को नहीं समझे कि उसको चाहिए क्या, उस चाहत के अंदर अपने उस मकासद को जो एक कहते हैं ना कंस्ट्रक्टिव कोई काम या बामकसद आर्ट जो होती है उसको उस मैसेज को अगर आप उसमें रैप अप करेंगे तो वो ज़्यादा दूर तक जाएगा. आपने कहा कि अब देखें एवेन्यूज़ हमारे साथ बैठे थे ये जमरुद हैं, उन्होंने कहा कि आपके पास जो स्मार्टफोन है दैट कैन डू वंडर्स फॉर यू, ठीक है. और अब आप किसी को कोई बड़े इक्विपमेंट के लिए या कोई बहुत बड़ी मशीन आपको नहीं चाहिए, और ख़ासतौर पर रेडियो जो है रेडियो तो बहुत ही ज़्यादा आसान है, आपको इसमें कोई मेकअप की भी या एस्थेटिक की भी ज़रूरत नहीं है. यू आर जस्ट समवेयर, आपने कोई चीज़ रिपोर्ट करनी है, आपने कोई अपना मैसेज पहुँचाना है. आई थिंक पीपल आर मोर जैसा कि हमारा एक मुआशरा है, खवातीन जो होती हैं ज़्यादातर आपके तरफ अप्रोच आपकी होती है जब आप उनको कहेंगे, जैसे एज अ जर्नलिस्ट हम लोग जाते हैं लोगों से बात करने के लिए, वो कहते हैं हम टीवी पे नहीं आएंगे, हमारे आप जो हैं ऑफ एयर जो है हमसे बात करें. पर रेडियो जो है वहाँ पर आपको ये ईज़ देता है, तो जो आप काम करना चाहते हैं आप ट्विटर स्पेसिस को यूज़ कर सकती हैं, बहुत सी ऐसी कंपनीज हैं जो कि आपको प्लेटफॉर्म फराहम कर रही हैं. इवन अगर यू डोंट हैव दैट प्लेटफॉर्म यूट्यूब इज़ फ्री एंड उसमें आप एक इमेज डाल के अपनी पसे पर्दा आवाज़ जो मकसद जो मैसेज आप पहुँचाना चाहती हैं यूथ के लिए, मुझे ऐसा लगता है कि हमारे ट्रेडिशनल मीडिया में कोई काम नहीं कर रहा, एंड आई थिंक देर इज़ अ गैप फॉर दैट. एंड इफ़ यू स्टार्ट डूइंग समथिंग मे बी यू कैन अट्रैक्ट अ लॉट ऑफ यूथ इन योर पेज, एंड देन एडवर्टाइजर डेफिनेटली विल रीच यू आउट बिकॉज यू हैव समथिंग. जैसे कि हम कहते हैं ना यंग माइंड को एक ज़माना था टॉक शॉक और सारे इस तरह के जितने कनेक्शन होते थे वो सब आपको बेचते थे और यूनिवर्सिटी गोइंग लोगों को आपको एड्स दिखाया करते थे. तो वंस यू स्टार्ट डूइंग समथिंग आप उसको यूज़ करेंगे इंटरटेनमेंट के लिए नहीं बल्कि बामकसद एक काम के लिए, तो एडवर्टाइजर भी वहाँ पे आएगा, मनी पुल इन करेगा, तो एवरीथिंग विल बी बेटर फॉर दैट. आई थिंक दिस इज़ वन ऑफ द बिजनेस मॉडल दैट वी आर लुकिंग राइट नाउ, क्योंकि आज मीडिया को ये तो पता है कि काम क्या करना है, लेकिन मसला ये है कि इकोनॉमिकली कंडीशंस भी है और समटाइम्स वही जैसे कि आप लोग अब उसको देख नहीं रहे या सुन नहीं रहे, तो ये थोड़ा सा अलमिया है. बट आई थिंक यू गाइस कैन डू मच बेटर. जैसे मैंने कहा कि आपको किसी प्लेटफॉर्म की ज़रूरत नहीं है, क्रिएट समथिंग योर ओन ब्रांड. ये ब्रांडिंग जो है आपको अपनी खुद करनी है और आप उसको इस तरह से यूज़ कर सकती हैं. आई थिंक दैट आंसर्स द क्वेश्चन और ये कोई एम्बिगिटी तो नहीं है इसमें. जस्ट टाइम काफ़ी ज़्यादा हो गया है इससे पहले कि मुफर्रा डांटें, आप जो है लास्ट क्वेश्चन में लूँगा, काफ़ी देर से हाथ खड़ा कर रहे थे, सो इफ़ यू कैन पास ऑन द माइक एंड देन वी विल रैप इट अप. अस्सलाम वालेकुम. तो इन्होंने जैसे डिस्कस जिक्र किया सोशल यूट्यूब और डिफरेंट प्लेटफॉर्म्स का, तो मेरा क्वेश्चन ये था कि रेडियो इस चीज़ पर लुक फॉरवर्ड नहीं कर रहा है कि जो यंग कॉन्टेंट क्रिएटर है जो अर्न से ज़्यादा प्लेटफॉर्म पर प्रेफर करते हैं उनको रेडियो की तरफ इनवाइट करने के लिए, क्योंकि वो प्लेटफॉर्म पे अगर ज़्यादा फोकस होंगे तो उनका कंटेंट भी अच्छा होगा कि वो प्लेटफॉर्म को देखते हुए काम कर रहे हैं. क्योंकि आपने जैसे पहले बताया था कि बैक टू बैक म्यूज़िक इसलिए क्योंकि एडवर्टाइजर्स नहीं आ रहे, तो आरजीएस को पे नहीं मिल रही तो कॉन्टेंट अच्छा नहीं कर पा रहे. तो जिस तरह के कॉन्टेंट क्रिएटर है जो प्लेटफॉर्म की बेस पर काम करते हैं सिर्फ मनी की बेस पर नहीं करते, तो उनसे कॉन्टेंट भी अच्छा होगा और रेडियो की तरफ लोग और आएंगे कॉन्टेंट के तौर पर. और जैसे उन्होंने बोला कि यूट्यूब पे जो है पॉडकास्ट डिफरेंट आ गए, बट मेरा पर्सनल व्यू ये है कि यूट्यूब इज़ अ सोलो एज अ प्राइवेट आपका जो है सिस्टम है, लेकिन रेडियो और इस तरह के जो प्लेटफॉर्म्स हैं इसमें आप डिफरेंट पीपल से मिलते हैं एनवायरनमेंट में, आप वहाँ पे ज़्यादा जल्दी ज़्यादा अच्छा ग्रो कर सकते हैं कंपेरिजन टू यूट्यूब जो आप अपना अकेला बैठ के ब्रॉडकास्ट कर रहे हैं. आपका नाम? माजुल्ला. माज, आप जवाब किससे चाहेंगे पैनल में? एनीबॉडी. साबिर भाई, ये कहना ये चाह रहे हैं कि देखिए उन्होंने मेरे ख्याल में कहा है कि जो लोग हम बात कर रहे थे कि फाइनेंशियल इश्यूज होते हैं एफएम पे, तो वो कह रहे हैं कि कोई लोग जो मैं समझाऊं कि कुछ लोग ऐसे होते हैं कि जिनको चाहिए कि वो अपना कंटेंट प्रमोट करें. तो मेरे ख्याल में आपके आने से पहले साबिर भाई हमारे एचओडी भी हैं रेडियो एफएम 98.2 के,
तो इन्होंने सबको एक ओपन ऑफर दिया कि अगर किसी के पास है कोई कहता है कि भैया आवाज़ अच्छी है या फिर किसी का कंटेंट अच्छा है तो वो हमारे पास आ सकता है, ये एंटरटेन करेंगे। हमारे पास शोज़ भी हैं इस तरह के, यूथ टॉक जो मैं खुद शो करता हूँ। तो बाकी दूसरी चीज़ यह है कि कितने लोग ऐसे हैं कि जो फ्री में काम करना चाहते हैं, आप चाहते हैं बिल्कुल आप आइए, मैं आपको इस बात की गारंटी देता हूँ आपको शो मिल जाएगा लेकिन अब ये आपने मुझे गारंटी देनी कि आप कितना अर्सा करेंगे, ठीक है, क्योंकि हमारा स्टूडियो क्लिफ्टन में है। और ये जो चीज़ें हैं ना, छोटी छोटी चीज़ें, मतलब आपने सारा सेशन सुना सब लोगों ने, तो बहुत सारी चीज़ें आपने सीखी होंगी। को मैं ये नहीं कहता कि मैं कोई 30 बार ये नौरीन शम से बड़ा काम किया है, सर साबिर हमारे एचओडी हैं, मैं तो लर्नर हूँ स्टिल। लेकिन एक चीज़ जो है, शायद आप लोगों ने अगर नोटिस की होगी, तो हम तीनों चारों की सदाम भी रेडियो करते हैं, तो एक ठहराव है आवाज़ में ना, इक्वलिटी है पिच में। अगर नॉर्मली कोई बात करेंगे तो वो कभी लाउड हो जाता है कभी, मतलब जहाँ सारी चीज़ें सीखने को भी बहुत कुछ मिलता है। हम चूंकि भागते हैं पैसे के पीछे, कहते यार मुझे यहाँ से पैसा नहीं मिलेगा तो मुझे जो ट्राई नहीं करना, भाई हो सकता है कि यहाँ पैसा ना मिले, आप बहुत कुछ सीख जाएँ ज़्यादा पैसा कमाने के लिए। तो ये जो चीज़ें हैं ना, ये मिसिंग हैं। पहले हमें खुद को भी थोड़ा सा इवेल्यूएट करना पड़ेगा कि हम चाहते क्या हैं, हमने करना क्या है, हमारा जो सिलेक्टेड मीडियम है वो कौन सा है। तो मेरे ख्याल में चीज़ें इतनी मुश्किल नहीं है, कोई घबराने की या कोई डरने की बात नहीं है कि जी हम मीडिया में आ गए तो पता नहीं क्या करेंगे। नहीं, देर आर अ लॉट ऑफ ऑप्शंस। मतलब मैंने कभी ज़िंदगी में नहीं सोचा था कि पीआर भी कोई चीज़ होती है, लेकिन ये है कि अल्हम्दुलिल्लाह सब कुछ अच्छा है, बहुत अच्छा है। नौरीन ने बड़ी अच्छी बात की और सदाम ने, जमुर साहब जी आप साहब हैं। तो इससे पहले एक सवाल हुआ था इस्लाह का, हम असल में अगर देखें तो इस वक्त भी विजुअल मीडिया से ज़्यादा जो है वो इस्लाही बातें या सीखने की चीज़ें जो हैं वो रेडियो पर ज़्यादा हैं। बेशक जो कमर्शियल रेडियोज़ हैं वहाँ पर टॉक टाइम कम है, 5-6 मिनट बोलते हैं और फिर उसके बाद 10 मिनट के ऐड चलते हैं। लेकिन जो कैंपस रेडियोज़ हैं उनमें ये काम जो है वो बहुत अच्छा होता है। लेकिन मसला ये है कि वो इस्लाह जो है वो कैसे हो हमारी, वो तो हम सब एक दूसरे की करने की फ़िक्र में लगे हैं। मैं आपकी इस्लाह करने की फ़िक्र में हूँ, आप मेरी करने की फ़िक्र में, तो हम खुद अपनी इस्लाह नहीं कर रहे, हम अपने अंदर नहीं देख रहे। और इल्म जो है वो जो कुछ हम हासिल कर रहे हैं वो हमारा अमल नहीं बन रहा। तो उस एक बड़ी अच्छी सी बात है कि डिग्रियां जो हैं वो तालीम पर होने वाले खराजात की रसीदें हैं, इल्म तो वही है जो अमल से जाहिर होता है। तो इस वक्त भी ये है कि हम अपनी अगर रेडियो को सुने और आप लोग सुना करें तो उससे बहुत सी चीज़ें सीखने को मिलती हैं। बिल्कुल, आई वुड लाइक टू रैप अप नाउ क्योंकि हमारे टाइम तो काफ़ी हो गया। ओके, थैंक यू सो मच, वी रियली एंजॉयड योर इंटरैक्टिव डिस्कशन। नाउ आई वुड लाइक टू कॉल अपॉन रिप्रेजेंटेटिव ऑफ विक्ट्रा यूनिवर्सिटी टू प्रेजेंट टोकन ऑफ एप्रिसिएशन टू आवर ऑनरेबल पैनलिस्ट। आई वुड लाइक टू कॉल Mr. Saddam Siddiqui to come and receive a token of appreciation. Ms. Noreen Shams, please come forward and receive token of appreciation. Mr. Saber Azimi, please come forward and receive your token of appreciation. And the last, Mr. Zainul Khan, please come forward. The showstopper, indeed.
I would like to request Mr. Nabeel Tahir to please come on the stage and enlighten on the evolution of media from print to digital. Mr. Nabeel is a journalist by profession and associated with Express Tribune and New York Times. You have a stage. Assalamu alaikum. नाम तो उन्होंने बता दिया है, तो मैं थोड़ा सा प्रिंट जर्नलिज्म और क्योंकि पहले स्टार्ट अगर जर्नलिज्म का देखा जाए तो वो प्रिंट से स्टार्ट हुआ था, एंड अब जो क्योंकि डिजिटल, जैसे हमारे स्पीकर्स ने भी बात की कि किस तरीके से डिजिटलाइज हो रही हैं सारी चीज़ें, किस तरीके से सारी ऑडियंस जो है वो डिजिटल प्लेटफॉर्म्स पर जा रही है, तो उसी तरीके से प्रिंट भी ऑब्वियसली इफेक्ट हुआ था. मैं पिछले 9 साल से प्रिंट जर्नलिज्म कर रहा हूँ और 2016 से जो है वो डिजिटल में शिफ्ट आना शुरू हो गया था. हमारे न्यूज़ रूम में हमारे जो है डायरेक्ट न्यूज़ आए हैं, उन्होंने बोला कि अब जो है सारा चीज़ें आप लोगों ने जो आप प्रिंट के लिए कर रहे हैं वो डिजिटल के लिए भी करनी है. तो वो एक प्रिंट जर्नलिज्म प्रिंट जर्नलिस्ट के लिए थोड़ा सा डिफिकल्ट था क्योंकि उन्होंने सारा काम ही सिर्फ लिखा ही लिखा है ज़िंदगी में, डिजिटल में आए ही नहीं है. तो क्योंकि डिजिटल सिर्फ रिटन फॉर्म नहीं है, उसमें आपको वीडियो भी देनी है, आपको जैसे उन्होंने बताया ऑडियो पॉडकास्ट वगैरह हैं वो भी ऑब्वियसली डिजिटल जर्नलिज्म में कहलाता है. तो शिफ्ट ऑडियंस भी हमारी जो है वो ऑब्वियसली वहाँ शिफ्ट हो रही है. अगर मैं पिछले 2 साल का अगर आपसे स्टैट्स शेयर करूँ तो 2020 से जो 2021 में है हमारे 11 मिलियन यूज़र्स जो हैं वो इंक्रीज हुए थे इंटरनेट यूज़र्स. तो अभी अगर 2001 से लेके 2020 में हमारी ग्रोथ आई 22 मिलियन. तो आप देख रही हैं ग्रोथ किस तरीके से इंक्रीज़ हो रहा है ओवर द ईयर्स. तो आप लोगों की ऑडियंस ऑब्वियसली इट्स नॉट ऑन द नॉट वंस हु आर रीडिंग द न्यूज़पेपर्स और या फिर जो फॉर्म्स में हैं, डिजिटल ऑडियंस है आपकी सारी. आप लोग ख़ुद भी, मेरे ख्याल से आप लोगों में से कितने लोगों के अपने इंस्टाग्राम या यूट्यूब सोशल एसेट्स कितने लोगों के हैं जिन्होंने अपने बनाए हुए हैं जो रेगुलर पोस्ट करते हैं? बहुत कम लोग हैं, हैरानी की बात है. ये आप लोग सब मीडिया साइंस स्टूडेंट्स हैं, आई थिंक आप लोगों को जो सारे सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स पे एक्टिव होने चाहिए और ना सिर्फ अपनी पर्सनल प्रोफाइल. ऑब्वियसली आप लोगों को एक अपना स्टार्टअप जो अभी बात हो रही थी, जो समझ भी बात करके गए थे कि आप लोगों के आइडियाज आप लोगों को नए लेकर आने चाहिए किस तरीके से आप लोगों ने ऑडियंस को ग्रैब करना है. तो उसमें आपके पास पहले तो ऑब्वियसली फेसबुक है, आपके पास इंस्टाग्राम है, ट्विटर है, यूट्यूब है और अब टिकटॉक भी ऑब्वियसली बहुत ज़्यादा फेमस हो गया है इन टर्म्स ऑफ ग्रैबिंग द अटेंशन ऑफ द यूज़र्स. यूज़र्स की जो है अटेंशन स्पैन कम हो रहा है, आपको छोटे कम टाइम में अपना मैसेज डिलीवर करना है या अगर कम टाइम में भी नहीं तो यू नीड द कॉन्टेंट दैट ग्रैब्स योर ऑडियंस. तो ऑडियंस का पोटेंशियल तो आप लोगों के पास है, अब उसको उसके ऊपर जाना किस तरीके से है. अब अगर प्रिंट जर्नलिज्म आप लोगों ने यहाँ पे प्रिंट पढ़ा रहे हैं एक्सक्लूसिवली या आप लोगों को अभी सिर्फ डिजिटल पे ज़्यादा पढ़ा रहे होते हैं? सॉरी, जर्नलिज्म पढ़ा रहे हैं, प्रिंट की एक अलग से आप लोगों को नहीं पढ़ा रहे? ओके, ठीक है, अच्छी बात है, ये कोई बात नहीं. सिर्फ असल में अगर आप जर्नलिस्ट हैं, चाहे आप डिजिटल हों, चाहे रेडियो पर हों या प्रिंट पर हों, आपको लिखना आना चाहिए है. क्योंकि अगर आप डिजिटल जर्नलिज्म भी कर रहे हैं उसमें द मोस्ट इम्पॉर्टेंट थिंग इज़ टू इन्वेस्टिगेट फर्स्ट. मैं आपको अब ये सिर्फ जर्नलिज्म की बातें बता रहा हूँ तो थोड़ा सा ज़रा इसको देख लीजिए. उसमें इन्वेस्टिगेशन आपको लाजमी करनी होती है कि आपने जो भी टॉपिक आप सेलेक्ट कर रहे हैं उसके अंदर आपने कितनी इन डेप्थ जाके इन्वेस्टिगेट किया है. इन्वेस्टिगेट करने में कुछ चीज़ें जो एलिमेंट्स जो आते हैं उनमें यह है कि आप कितने सोर्सेस से आपने बात की हैं, कितनी, और ये थोड़ा सा लंबा प्रोसेस होता है. ऑब्वियसली अगर आपने कोई कंटेंट इस तरीके का बनाना है जो विच इज़ डिफरेंट फ्रॉम अदर्स, तो आपको उसके अंदर कुछ ना कुछ नया एलिमेंट डालना पड़ेगा. कुछ ना कुछ, अब हज़ारों यूट्यूब चैनल्स खोले हुए हैं, हज़ारों इंस्टाग्राम प्रोफाइल्स भी हैं, पॉडकास्ट भी लोग कर रहे हैं, लेकिन आपने कोई एक अपना यूनिक सेलिंग पॉइंट लेकर आना है उसके अंदर कि आप लोग उनसे क्यों डिफरेंट हैं. ठीक है, तो उसमें बहुत इम्पॉर्टेंट होता है कि आपको पता हो कि आप जिस ऑडियंस को टारगेट कर रहे हैं वो किस चीज़ में इंटरेस्टेड हैं. अगर आप फूड ब्लॉगिंग कर रहे हैं फॉर एग्जांपल, तो आपको पता है कि आपकी ऑडियंस जो है वो फूड में इंटरेस्ट रखती है. स्टैट्स डाटा सब अवेलेबल होता है ऑन फेसबुक. अगर आप फेसबुक पर एक पेज बनाएंगे या यूट्यूब पर पेज बनाएंगे तो आपके उसके एनालिटिक्स होते हैं, उसमें वो आपको बता देंगे कि आपकी ऑडियंस जो है वो किस चीज़ में इंटरेस्ट ज़्यादा रखती है
अगर आपने फूड ब्लॉगिंग स्टार्ट की है तो ऑब्वियसली उसके अंदर फूड के सारे इंटरेस्ट के आपके पास ऑडियंस आती रहेगी। अगर आपने नहीं किया, आप जर्नल कर रहे हैं, आप ऑडियंस को कैटर करना चाह रहे हैं कि भाई क्या किस चीज़ में इंटरेस्ट है, तो आप डिफरेंट टॉपिक्स के ऊपर बात कर सकते हैं एंड देन यू विल सी द स्टैट्स कि भाई किस चीज़ में ज़्यादा इंटरेस्टेड लोग हमारे मेरे ऑडियंस आ रहे हैं, एंड देन यू स्टार्ट टॉकिंग ऑन दैट मोड। तो रेडियो का भी जैसे उन्होंने जिक्र किया कि पॉडकास्ट में आ रहा है, उसके अंदर भी उनको ऑब्वियसली डिजिटल में लाना पड़ा। अब काफ़ी रेडियो शोज हैं जो फेसबुक पे भी लाइव कर रहे होते हैं, और वजह यही है कि विजुअल्स भी उसके अंदर ऐड करने पड़ रहे हैं। ठीक है, ऑडियो तो ऑब्वियसली है कि अब जैसे पॉडकास्ट का फ़र्क क्या है रेडियो से कि वो आप डाउनलोड करके एंड देन यू कैन लिसन एनी टाइम। अब जितने भी पॉडकास्ट अवेलेबल हैं ऑन द इंटरनेट, उसमें आप जब चाहें आराम से देख के, और उसको जो डिफरेंट यूट्यूब पे भी अब सारी चीज़ें जा रही हैं। तो आपको पता होना चाहिए कि नीश ऑडियंस आपकी कहाँ पर है। कोई एक यूट्यूब चैनल बताएं आप, कोई फेमस अगर जिसको याद हो जो आप लोग देखते हों। कभी नहीं चलने, कोई बात नहीं है। तो मेन यही है कि आपने उसके अंदर ऑडियंस को ऑब्वियसली ग्रैब किस तरीके से करना है। एंड उन्होंने जिक्र किया स्पेसिस का, स्पेसिस भी ऑब्वियसली एक नया एक प्लेटफॉर्म आया है जो बहुत यूज़ हो रहा है। अगर डिफरेंट फॉर्म्स ऑफ कंटेंट अगर मैं बात करूं कि किस तरीके से आप प्रिंट पे काम करते थे एंड नाउ आप लोग किस तरीके से फेसबुक पे कर रहे हैं एंड देन इंस्टाग्राम एंड ऑल दोज प्लेटफॉर्म्स। तो मेरे ख्याल से अगर मैं नए फॉर्म ऑफ वीडियो टिकटॉक की अगर बात की जाए तो उसमें काफ़ी डिफरेंट टाइप मतलब आपको ग्रैब करनी पड़ती है अटेंशन यूज़र की, कि क्योंकि 30 सेकेंड उन्होंने ऑब्वियसली पहले स्टार्ट किया था कि फ्रॉम दी 30 सेकेंड वीडियो एंड देन दे मूव ऑन टू 1 मिनट एंड नाउ 5 मिनट्स वीडियोज़ भी आती हैं। तो आपको पता चाहिए कि अगर आप लोगों ने कमाना है, न्यूज़ रूम्स बहुत पीछे होगा। अब हर डिजिटल जितने भी न्यूज़ रूम्स थे सब अपने डिजिटल प्लेटफॉर्म्स पे शिफ्ट हो रहे हैं, वो वजह ये है कि सारी ऑडियंस डिजिटल में। तो आप बजाय कि न्यूज़ रूम में जाएं, आप लोग किसी में जाके वहाँ पे काम करें, आप लोग अपना प्लेटफॉर्म बनाएं। दैट इज़ मोर इम्पॉर्टेंट कि आप लोगों ने अपना प्लेटफॉर्म बनाया हुआ हो जब आप लोग यहाँ से निकलें। अभी आप लोगों के पास टाइम है, वंस यू स्टार्ट डूइंग जॉब इन सम पब्लिकेशन तो आप लोगों के पास टाइम नहीं होगा कि आप अपने स्टार्टअप के ऊपर काम करें। आइडिया आप लोगों के पास होगा भी लाजमी, आप लोग डिफरेंट इंटरेस्ट रखते होंगे डिफरेंट टॉपिक्स में, तो उन आइडियाज़ में सोचें कि किस तरीके से उसको मज़ीद आप इन्हेंस कर सकते हैं, क्या चीज़ उसके अंदर यूनिक लेकर आ सकते हैं, और उसको स्टार्ट करें। अभी से आप स्टार्ट करेंगे, अभी आपके पास टाइम है, उसको डिफरेंट आपके पास एक्सपीरियंस करने के लिए चीज़ें हैं कि आप डिफरेंट उसके अंदर चीज़ें ट्राई करें कि अगर मैं इसको इस तरीके से करता हूँ तो शायद ऑडियंस आ जाएगी, ऐसे मैं ये चीज़ इंक्लूड करूँ तो वो आ जाए, इसमें और ऑडियंस को मैं ग्रैब कर सकता हूँ। तो उसको मोनेटाइज, ऑब्वियसली अगर आप कमाने का पूछते हैं तो उसमें मोनेटाइजेशन बहुत इंपॉर्टेंट आ जाती है कि आपके पाकिस्तान में यूट्यूब मोनेटाइजेशन ओपन है, ऑब्वियसली सब लोग काम भी कर रहे हैं। फेसबुक मोनेटाइजेशन अनकरीब नेक्स्ट 6 मंथ्स ऑन होने वाली है। टिकटॉक भी अपनी मोनेटाइजेशन लेकर आ रहा है, लेकिन ऑडियंस को गैदर करना इट्स रियली इम्पॉर्टेंट कि आप ये देख सकें कि आपने किस तरीके से ऑडियंस को करना है एंड देन यू ग्रो योर चैनल या जो भी प्लेटफॉर्म आपका है। तो आई थिंक उसमें अब हम लोग अपनी में अगर बात करूं तो हमारे वक्त में यह था कि हमें पता नहीं था कि किस तरीके से कौन सी चीज़ें हैं जो डिजिटल में यूज़ करनी है। आप लोगों के पास सब है, आप लोग मीडिया साइंस स्टूडेंट्स हैं, आई थिंक यहाँ पे आपको वीडियो एडिटिंग भी सिखा रहे होंगे, आपको वीडियो शूटिंग भी सिखा रहे होंगे, आपको ऑडियो रिकॉर्डिंग भी सिखा रहे होंगे, तो आप लोगों के पास बहुत सारे टूल्स हैं जो आप लोग यूज़ स्किल्स यूज़ कर सकते हैं एंड देन यू कैन यू नो ग्रो योर ओन प्लेटफॉर्म। अब मैं तो आप लोगों को इसलिए बार बार ये बोल रहा हूँ कि अपना प्लेटफॉर्म बनाएं, क्योंकि दैट इज़ द नेक्स्ट थिंग। हर कोई अपना प्लेटफॉर्म, हर कोई न्यूज़ एजेंसी अपनी डिजिटल पे लेकर आ रही है, तो बजाय उसके लिए काम करने के लिए आप लोग अपना बनाएं, और अपना बनाएंगे आपके पास फ्री होगा कि आप लोगों ने अपने तरीके से उसको इस्तेमाल करना है, अपने तरीके का उसके ऊपर कॉन्टेंट डालना है। लेकिन इट इज़ रियली इंपॉर्टेंट कि आप उसको रिसर्च करके ज़रूर डालें, क्योंकि रिसर्च में सिर्फ आपका टॉपिक रिसर्च नहीं आ रहा था, आपके ऑडियंस की भी रिसर्च है कि आपकी ऑडियंस क्या देखना चाह रही है। एंड टाइम टू टाइम आपको अपना कंटेंट इवॉल्व करना पड़ता है विद द नीड ऑफ योर ऑडियंस। अगर आपकी ऑडियंस एक चीज़ नहीं देखना चाह रही तो आप जितना भी उसके ऊपर काम करते रहें आपके नई व्यूज़ आएंगे, अनलेस कि आपको पता हो कि आपकी ऑडियंस
कौन है, क्या चाहती है, एंड उसके हिसाब से आप अपना कंटेंट में डाइवर्सिटी लेकर आएं. सिर्फ एक चीज़ के ऊपर नहीं जो है कॉन्सेंट्रेट करें, यू नीड टू ब्रिंग डाइवर्सिटी इन योर कॉन्टेंट. उसके बाद आप वीडियो एडिटिंग स्किल्स आप लोगों के पास हैं, वो बहुत मुश्किल होता है जर्नलिस्ट के लिए कि जो इतने सालों से अखबारों में काम कर रहे हैं और वो आप अगर अपना कोई डिजिटल प्लेटफॉर्म स्टार्ट भी करना चाहते हैं तो दे डोंट नो हाउ टू एडिट वीडियोस. तो हम लोग थोड़ा सा बात करें तो हम लोग को आते, लेकिन जो पुराने जर्नलिस्ट हैं वो स्ट्रगल कर रहे होते हैं कि उनको अब वीडियो तो शूट कर ली, मोबाइल रख के स्मार्टफोन रख के उन्होंने वीडियो शूट कर ली, लेकिन अब उसके अंदर एडिट करके और कैसे आप वैल्यू ऐड कर सकते हैं अपनी वीडियो में, वो उनको नहीं आ रहा होता. तो जितना कैमरा एंगल्स हो गए, लाइटनिंग की नॉलेज हो गई, और मोबाइल फ़ोन भी अगर आप यूज़ कर रहे हैं तो उस वीडियो को किस तरीके से ज़्यादा अच्छा यूज़ कर सकते हैं, ये बहुत इंपॉर्टेंट है आप लोगों के लिए कि जितना अच्छा करेंगे, जितनी अच्छी विजुअल हो उसके वो होंगे, उतना आपकी जो है वो पसंद की जाएगी. तो अब मैं अगर इसकी बात करूँ कि क्योंकि अब ये ऐसी एज है जहाँ पर इंटरनेट ग्रो ही कर रहा है, तो अगर अब हम ये पूछें कि जर्नलिज्म का फ्यूचर क्या है, क्या मज़ीद चेंज आएंगे, तो इसको हम लोग अभी तो फ़िलहाल ऑब्वियसली नहीं कह सकते, लेकिन वी नो कि इंटरनेट इज़ हेयर, इंटरनेट कहीं नहीं जाने वाला. तो उसको आपने किस तरीके से अच्छे तरीके से इस्तेमाल करना है, दैट इज़ द थिंग दैट यू वॉन्ट टू यू नो प्रोजेक्ट. कि आपने नेक्स्ट अपने जितने भी साल आप लोगों के रह गए यहाँ पे, जब आप लोग यूनिवर्सिटी से निकलें तो यू नीड टू हैव योर ओन एसेट्स, यू नीड टू हैव के आप अपना जर्नलिज्म, सिटीजन जर्नलिज्म आपने देखा होगा यहाँ पे कितना होगा, कहाँ कितने लोग चैनल्स जो हैं वो वीडियोस यूज़ कर रहे होते हैं विच आर सेंट बाय दी सिटीजन्स. तो आप लोग अपना स्टार्ट, न्यूज़ आप लोगों ने स्टार्ट करनी है. जर्नलिज्म एक टाइप का नहीं है कि आपने हार्ड न्यूज़ रिपोर्ट करनी है, स्पोर्ट्स भी है, लाइफ एंड स्टाइल भी है, इवन अब जो रिव्यूज़ लोग कर रहे होते हैं दैट इज़ ऑल्सो काउंटेड इन जर्नलिज्म. तो आप लोगों को अगर फूड रिव्यूज़ करने हैं, ट्रैवल रिव्यूज़ करने हैं, तो वो आप लोग उसमें जाएं. डिफरेंट बहुत सारी फील्ड्स हैं जिसमें आप लोग जा सकते हैं, इट डिपेंड्स ऑन योर इंटरेस्ट. और जितना इंटरेस्ट आपका होगा, जितनी रिसर्च आपकी उसमें होगी, उतना ही आप उसमें ज़्यादा अच्छे तरीके से ग्रो कर सकते हैं. बट ये नहीं आप लोगों ने सोचना कभी भी कि मैं इस ये चीज़ मैंने अचीव कर ली है तो दैट इज़ द फाइनल थिंग, बस अब मैं इसी के ऊपर काम करता रहूँगा. नहीं, आप लोगों को हमेशा ग्रो करना है. यू नीड टू गो विद द चेंजेस, द न्यू थिंग्स दैट आर ब्रॉट इन इंटरनेट के अंदर जो नहीं. अब जैसे मैंने फॉर एग्जांपल अभी आपको टिकटॉक की एग्जांपल दी थी, तो टिकटॉक इज़ अ न्यू थिंग, अभी बहुत सारे लोग उसको नहीं यूटिलाइज कर पा रहे हैं. अभी जैसे उन्होंने भी कहा कि उस पर सिर्फ लिप सिंकिंग चल रही होती है, दैट इज़ नॉट ऑल वॉट इज टिकटॉक इज अबाउट. उसको अगर आप बाहर US में या कहीं और डिफरेंट कंट्रीज में आप देखेंगे किस तरीके से उसको लोग यूज़ कर रहे हैं, तो मतलब अभी ब्रांड्स का जो शिफ्ट है, अगर आप ये समझ रहे हैं कि इंस्टाग्राम पे आ रहे होते हैं लोग आ रहे हो, तो ब्रांड्स का शिफ्ट इट गोइंग टूवर्ड्स टिकटॉक. क्यों? क्योंकि उसके अंदर ऑब्वियसली उसकी जो उन्होंने इंटरफेस बनाया है वो यूज़र फ्रेंडली है बहुत. इसी वजह से आपने देखा होगा फेसबुक ने भी जो है वो शॉर्ट स्टोरीज शुरू कर दी, यूट्यूब ने रील्स स्टार्ट कर दी, इंस्टाग्राम ने कर दी. तो वो क्योंकि दैट इज़ वॉट इज़ बींग इंटरेस्ट ऑफ द ऑडियंस. तो आपने उस चीज़ को यूज़ करना है किस तरीके से. एक प्लेटफॉर्म पे आप लोग नहीं रिस्ट्रिक्ट कर सकते अपने आप को. ट्राई न्यू थिंग्स, हमेशा नई चीज़ें ट्राई करते रहें. अगर आपने एक चीज़ अचीव कर ली, आपको पता चल रहा है इससे आपके व्यूज़ आ रहे हैं, डोंट स्टॉप ऑन दैट. आप अपना नई चीज़ें उसके अंदर ट्राई करते रहें, नए प्लेटफॉर्म्स ट्राई करते रहें, क्योंकि जर्नलिज्म का फ्यूचर यही है कि आपने नई चीज़ें अडॉप्ट करनी हैं. अगर आप अपने आप को नहीं करेंगे कि मैं अडॉप्ट नहीं कर रहा, मैं इसी के ऊपर काम करता रहूँगा, अगर हम लोग भी ये सोचते रहते नहीं प्रिंट है, प्रिंट के ऊपर काम करते रहेंगे, डिजिटल के ऊपर काम करने की क्या ज़रूरत है, तो हम लोग भी शायद अभी स्टेज पर ना होते जहाँ पर आप हैं. तो ऑब्वियसली ट्रांसफॉर्मेशन आ रही है एंड अडॉप्शन इज़ रियली रियली इम्पॉर्टेंट. तो आई थिंक अगर कोई क्वेश्चन है तो आप लोग. Thank you so much. Please receive your token of appreciation, Mr. Nabeel. Okay, so guys, the symposium is wrapping up. Thank you so much for being here. I hope you find Media Symposium informative and that you will consider adding more understanding of media. Thank you.
thank you for listening us. And lastly, I would like to thank Mufarrah Malik and the team for their dedication towards the symposium and the class of event management. Have a good day.